whole examples, right? And if you practice before last year papers, 2021, 2020, and 2019 papers, and the things which I am going to explain, you have to listen that carefully. Then you can easily bring 100 out of 100 marks in mathematics. See here, first one student, what we have to do? First, हमें करना क्या है? To bring 100 out of 100 marks. जैसे ही आपको exam hall में जाते हैं, majority of the student fear, डर की तरफ से क्या होता है उन लोगों को? जो भी वो learn, practice कर कर जाते हैं, पूरे चीजें क्या होता? उनके fear के वजह से, उनके mind से चले जाते हैं. जो भी उन्हों prepared रहते हैं exam के लिए, उनके fear की वजह से पूरे वो उनके माइंड से वॉश हो जाते हैं, जिसकी वजह से वो लोग स्कोर करने वाले स्टूडेंट लेस स्कोरर बन जाते हैं, राइट? तो आपको डरना नहीं है, आपको करना क्या है, एग्जाम हॉल में जाना है और रिलीफ लेना है 10 मिनट्स के लिए रिलीफ लेना है. आपको अच्छे से क्वेश्चन पेपर पढ़ना है, राइट? ईच एंड एवरी क्वेश्चन यू हैव टू रीड केयरफुल्ली, राइट? अच्छे से क्वेश्चन पढ़ना है, अच्छे से क्वेश्चन पढ़कर उसके आंसर आपको मीन्स सॉल्व करना है, राइट? सी स्टूडेंट, see these are the questions asked from each of the topic. See, first one is what? Theorems. Two theorems will ask student. One theorem is for 5 marks and one more is for 3 marks, and if you do both the theorems, then you will get 8 marks, right? 5 marks theorem from triangle chapters and 3 marks theorem from circles chapter, right? Next is what? Solve graphically and elimination method. See, it will give you 2 equations. You have to solve those 2 equations by graphical method. You have to draw the graph of those 2 equations. Next, and one more sum, that is for elimination method. That it will ask for 2 marks, and if you do both the sum, then you will get 6 marks. Next is what, student? It will give you one quadratic equation, and that quadratic equation you have to solve by using formula method. See, next part is what? Construction. In construction part, this year in construction part, it has asked 3 questions. One question is for 4 marks, and one more for 3 marks, and one more question for 2 marks. See here, 4 marks one sum from first exercise, and 3 marks one sum from second exercise, and 2 marks one sum from first exercise. And if you do the practice of this construction chapter, then you will get total 9 marks. Next, come to next part, application sums of trigonometry. See, student, application of trigonometry. One sum, definitely it will ask in 4 marks part. That is for 4 marks. Understood? Next, one is one of the easiest topic of your syllabus. What is that? Mean, median, and mode. If you do the practice for mean, median, and mode, out of these three, one definitely ask. Either mean ask, if it has asked mean, with that it will ask one more question, that mode or median. Agar aapko mean pooch raha topic mein, to uske sath aapko median bhi rehta, otherwise uske sath aapko rahega mode. Understood? Or mein rehta question, suppose mean poocha to uske sath or mein rahega median ya or mein rahega mode. That is for 3 marks. And one more, ogive. 2 types of ogive are there. First one is less than type ogive, second one is more than type ogive, and that is also for 3 marks. Ya to pucha to less than type puchega ya ne to more than type puchega, right? Next part is for coordinate geometry. Coordinate geometry mein compulsory ek sum aata distance formula, right? Distance formula se aapko ek sum milega, right? To find the distance between 2 points. Next one more sum, either it will ask from section formula or it will ask from area of triangle. Section formula ka puchega ya next area of triangle. One is for 2 marks and another is for 3 marks. If you practice well, then you can get easily 5 marks. Next, out of these, next, arithmetic progression sum, right? One sum for 2 marks and one more sum for 3 marks. Aap logon ne preboard mein dekha hai, right? 2 marks part mein question number 1 and question number 2 from
अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा हूं, आपको फाइंड करना है टर्म इन एपी, और सेकेंड क्वेश्चन क्या पूछ रहा हूं राइट, आपको फाइंड करना है सम ऑफ द टर्म्स इन एपी। तो ईच क्वेश्चन कैरी टू टू मार्क्स, आपको मिलेंगे 4 मार्क्स और एक सम रहेगा 3 मार्क्स के लिए राइट। देन टोटल हाउ मच यू विल गेट इफ यू डू दैट, 5 मार्क्स। सी नेक्स्ट पार्ट इज व्हाट, एप्लीकेशन सम ऑन क्वाड्रेटिक इक्वेशन। क्वाड्रेटिक इक्वेशन में से डेफिनेटली आपको एक सम पूछेगा स्पीड डिस्टेंस एंड टाइम। स्पीड डिस्टेंस एंड टाइम आप ट्रेन के क्वेश्चन करें राइट, एक्सरसाइज नंबर 10.3। 10.3 में आप ट्रेन के क्वेश्चन करें, ए ट्रेन ट्रेवल्स अ डिस्टेंस ऑफ, लाइक दैट टाइप क्वेश्चन यू हैव स्टडीड राइट। अगर आप वो अच्छे से पढ़ेंगे, परफेक्ट पढ़ेंगे ट्रेन के क्वेश्चन, तो आपको कंपलसरी 4 मार्क्स मिलेंगे राइट। ट्रेन के क्वेश्चन के साथ साथ आपको और एक क्वेश्चन स्टडी करना है, सेल प्राइस कॉस्ट प्राइस वाले पूछ रहा राइट, आर यू गेटिंग दिस वन। तो आप अगर अच्छे से करेंगे डेफिनेटली यू विल स्कोर व्हाट, 4 मार्क्स। नेक्स्ट कम टू इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री। इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री में इजी क्वेश्चन है, इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री आपको प्रैक्टिस करना है एक्सरसाइज नंबर 11.1। उसमें से नॉर्मल क्वेश्चन रहेगा, कोई एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के साइड्स गिवन रहेंगे, आपको नेक्स्ट ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के साइड्स क्या करना है, फाइंड करना है राइट। नेक्स्ट कम टू सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम। इन सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम वन क्वेश्चन इज फॉर 2 मार्क्स एंड अनदर इज फॉर 3 मार्क्स। एक क्वेश्चन आपको पूछ रहा 2 मार्क्स के लिए और एक क्वेश्चन आपको पूछ रहा 3 मार्क्स के लिए, आर यू गेटिंग दिस वन। वन क्वेश्चन फ्रॉम 2 मार्क्स एंड अनदर क्वेश्चन फ्रॉम 3 मार्क्स। सी हियर, इफ यू डू दैट चैप्टर देन यू कैन गेट इजिली 5 मार्क्स। एंड सी स्टूडेंट, 1 मार्क्स 16 क्वेश्चंस राइट, आपको मिलेंगे 1 मार्क्स के 16 क्वेश्चन, 8 फ्रॉम MCQs एंड 8 यू हैव टू सॉल्व दोस क्वेश्चंस। आपको पूछेगा या तो डेफिनेशन, नहीं तो आपको पूछेगा कोई फॉर्मूलाज, नहीं तो आपको कोई सिंपल सम पूछेगा, दैट इज फॉर 8 मार्क्स। आर यू गेटिंग दिस वन? तो टोटल आपको मिल जाएंगे 16 मार्क्स। आर यू गेटिंग दिस वन? नेक्स्ट पार्ट, सी ईयर नेक्स्ट, सी दिस इज अवर दिस ईयर सिलेबस स्टूडेंट। फॉर दिस ईयर 3 चैप्टर्स हैज रिड्यूस स्टूडेंट। 1 चैप्टर इज व्हाट, प्रोबेबिलिटी। 1 चैप्टर इज पॉलिनोमियल एंड 1 more chapter रियल नंबर। नेक्स्ट, दिस आर यूर चैप्टर्स फॉर दिस ईयर। फर्स्ट वन इज अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, सेकेंड वन इज व्हाट, ट्राइंगल्स, नेक्स्ट पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन इन 2 वेरिएबल्स एंड सर्कल फुल चैप्टर। नेक्स्ट इज व्हाट, एरियाज रिलेटेड टू सर्कल। नेक्स्ट इज व्हाट, कंस्ट्रक्शन। नेक्स्ट इज कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। नेक्स्ट क्वाड्रेटिक इक्वेशन, इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री, एप्लीकेशन टू ट्रिग्नोमेट्री, स्टैटिस्टिक्स, मीन मीडियन मोड एंड ग्राफ एंड सरफेस एरियाज एंड वॉल्यूम्स। नेक्स्ट, सी द पैटर्न ऑफ यूअर पेपर। सी द पैटर्न ऑफ यूअर पेपर। सी 1 मार्क्स यू विल गेट 16 क्वेश्चंस राइट, 8 MCQs एंड 8 1 मार्क्स क्वेश्चंस एंड 2 मार्क्स यू विल गेट 8 क्वेश्चन दैट इज फॉर 16 मार्क्स एंड 3 मार्क्स यू विल गेट 9 क्वेश्चन दैट इज फॉर 27 मार्क्स एंड 4 मार्क्स यू विल गेट 4 क्वेश्चन दैट इज फॉर 16 मार्क्स एंड 5 मार्क्स पार्ट यू विल गेट 1 सम दैट विल बी व्हाट, थ्योरम, दैट विल बी डेफिनेटली थ्योरम ओनली राइट। नेक्स्ट देन टोटल इज हाउ मच स्टूडेंट, 80 मार्क्स। नेक्स्ट कम टू नेक्स्ट पार्ट, सी दिस आर द फॉर्मुलेज रिलेटेड टू सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम। These are the formulas related to surface areas and volumes. Now see here, read these formulas carefully. Are you getting this one? आप अगर ये formula अच्छे से study करेंगे, then you can easily solve the sum belong to surface areas and volume. आपको अच्छे से study करना है ये formulas. All solids, जितने भी आपके solids हैं, cube, cuboid, sphere, hemisphere, frustum of cone, cone, सबके formulas अच्छे से पढ़ना है. अगर आपको 100 में से 100 मार्क्स लेना है तो आपको अच्छे से पढ़ना है पूरे फॉर्मुलेस रिलेटेड टू सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम। नेक्स्ट कम टू दिस टेबल बिलोंग टू स्टैंडर्ड एंगल्स राइट, दिस टेबल बिलोंग टू ट्रिग्नोमेट्री राइट। सी रीड दिस स्टैंडर्ड एंगल्स टेबल केयरफुल्ली। आपको अच्छे से इसके लिए आपको मिलेंगे 5 स्टैंडर्ड एंगल्स। आपको अच्छे से स्टडी करना है ये 5 स्टैंडर्ड एंगल्स। डेफिनेटली आपको 1 सम मिलेगा ये स्टैंडर्ड एंगल्स पर राइट। नेक्स्ट पार्ट, सी स्टूडेंट, नेक्स्ट कम टू नेक्स्ट फॉर्मूलाज। फॉर्मूलाज रिलेटेड टू एरियाज रिलेटेड टू सर्कल। एरियाज रिलेटेड टू सर्कल, दीज आर द फॉर्मूलेज, लेंथ ऑफ आर्क, नेक्स्ट सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल, नेक्स्ट एरिया ऑफ द सेक्टर, नेक्स्ट एरिया ऑफ ए सर्कल,
Next to come to area of a segment. Already you have studied these things, right? Next to come to distance formula. Next is what? Distance between point to the origin, that is x square plus y square. Next to come to section formula. This is our section formula, m1 x2 plus m2 x1 divided by m1 plus m2 comma m1 y2 plus m2 y1 divided by m1 plus m2. Next come to area of triangle, that is half into base into height. Next is what? Area of triangle by joining three points on the Cartesian plane. What is that formula? Half into bracket x1 into bracket y2 minus y3 plus x2 into bracket y3 minus y1 plus x3 into bracket y1 minus y2. Next come to student formulas related to again surface areas and volume, which already we have discussed. Next to see here student, after that see, these are the simple questions that will ask in one mark part. Either it will ask in MCQs or it will ask in one mark question, right? See, these are the so simple questions. See here, first one. Find the CSA of cylinder whose circumference is 44 and height is how much? 10 centimeter. How to find this? What we have to find? We have to find the CSA of cylinder. To find CSA of cylinder, you should know about the formula to find CSA of cylinder. Aapko acche se yaad karna hai formulas. CSA of cylinder, normally formula kya hai? 2 pi RH. Agar 2 pi RH ki jagah, suppose aap 2 pi R square H likh denge, then you will lose your marks. Are you getting this one? Instead of R, if you write R square, then definitely you will lose your marks. That's why you have to read formulas carefully. See what it has given in this question. CSA we have to find, circumference it has given. How much it has given circumference? 44. And height of the cylinder is how much? 10. Now we know. What we know? Circumference. Circumference of circle. What is circumference of circle, student? 2 pi r. It means 2 pi r value it has given 44. And height it has given 10. Put here in the formula, then you will get answer. 44 into 10, that is 440 square centimeter. Are you getting this one? तो आपको ये सब कैलकुलेशंस कब परफेक्ट होंगे? इफ यू स्टडी फॉर्मूलाज वेल. हर चीज फॉर्मूले पर डिपेंड करती है मैथ्स में. इन मेजॉरिटी ऑफ द चैप्टर्स द सम्स बिलोंग टू फॉर्मूलाज ओनली. इफ यू रीड फॉर्मूलाज वेल देन ओनली यू विल गेट फुल मार्क्स. आर यू गेटिंग दिस वन? नेक्स्ट कम टू नेक्स्ट सम. फाइंड द वॉल्यूम ऑफ स्फीयर हुज रेडियस इज 7 सेंटीमीटर. आपको स्फीयर का वॉल्यूम फाइंड करना है, उसका रेडियस 7 है. तो you know this. What is the formula to find sphere? 4 by 3 pi r cube, right? See, if you put in place of radius, that is 7. This 7 will get cancelled. Are you getting this one? After that, you will get volume is 1437. Next, after that. See, like that, majority of the sums are here. Find the value of sin 30 plus tan 45. This ये टाइप के क्वेश्चन आपको कंपलसरी रहेंगे वन मार्क्स में. दिस आर सिंपल क्वेश्चन स्टूडेंट. हाउ टू फाइंड दिस साइन 30 प्लस टैन 45. व्हाट इज द वैल्यू ऑफ साइन 30? 1/2. एंड व्हाट इज द वैल्यू ऑफ टैन 45? दैट इज 1. डू द क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, यू विल गेट 3/2. डू द क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, यू विल गेट 3/2. आसिफ सर रुको. नेक्स्ट आफ्टर दैट सी, find the coordinates of the midpoint of the line segment joining the points. ये आपको मिलेगा compulsory one marks में. Are you getting this one? तो क्या करना है अभी हमारे को? ये midpoint formula है x1 plus x2 by 2, comma y1 plus y2 by 2. Next, put here what is x1 y1 and what is x2 y2. This is x1 y1 and this is x2 y2. See here student, this is x1 y1 and this is what? x2 y2, right? In place of x1 as 6, in place of x2 as what? 4. In place of y1, 2. In place of y2, 4. Add this, finally you will got the coordinate for midpoint is what? 5, 3. Understood? Like that, majority of the sums are here. Practice it. Are you getting this one? Next, see here again, few sums are here. See next part. See here student, what we have to do in next part. See next part belong to what? Pair of linear equations in two variables. See one question compulsory from that conditions hai na,
intersecting line wale, parallel line wale, next to coincident line wale. What is the condition for intersecting line? That is a1 by a2 not equal to b1 by b2. And what is the condition for parallel line? a1 by a2 is equal to b1 by b2 but not equal to c1 by c2. And one more, what is the condition for coincident line? A1 by A2 is equal to B1 by B2 is equal to C1 by C2. Student, ये condition के ऊपर compulsory 2 questions पूछ रहा. Last pre-board में आपको 2 questions आए थे, right? Conditions के ऊपर. First वाला question था, check the given pair of lines are intersecting or parallel or coincident. और एक question था, the given pair of equations have unique solution, infinite solution or no solution, right? तो आपको question थे, तो compulsory आपको करना है. ये 6th वाला question. Depends upon conditions. What is that question? In a pair of linear equation, a1x plus b1y plus c1 and a2x plus b2y plus c2 is equal to 0. Represent coincident lines. Then the correct relation among the following is. Kya hai coincident line ke liye correct relation, right? What is the correct relation here? The correct relation is what? a1 by a2 is equal to b1 by b2 is equal to c1 by C2. ये टाइप का क्वेश्चन कंपलसरी रहेगा 1 मार्क्स में. नेक्स्ट कम टू अगेन लास्ट क्वेश्चन वी डिड द वैल्यू ऑफ साइन 30 प्लस कॉस 60. करें हम लास्ट क्वेश्चन में क्या होता, साइन 30 हमें मिलेगा 1/2 और कॉस 60 हमें मिलेगा 1/2. आर यू गेटिंग दिस वन? साइन 30 आपको मिलेगा 1/2, साइन 30 आपको मिलेगा 1/2 प्लस कॉस 60 आपको मिलेगा 1/2, राइट? व्हाट इज द कॉमन डिनोमिनेटर हियर? दैट इज 2. If you add numerator 1 plus 1, then what is our final answer? 2 by 2. What is 2 by 2? Your result is what? 1. Are you getting this one? See here. Sin 30 1 by 2. Cos 60 1 by 2. Then your result is what? Final answer is what? You will get 1 by 2 only. Next to come to 9th one. The empirical relationship between the three measures of central tendencies. What is the relationship between three measures of central tendencies? What are the measure of central tendencies, student? First one is mean, second one is mode, and third one is median. First wala hai mean, second wala hai mode, or third wala hai median. See, what is the correct relation for this? 3 median is equal to mode plus 2 mean. This is our correct one relation. Are you getting this one? Yehi hamara correct wala relation hai, right? See, study this carefully. Next, after that, at last, if tangent PA and PB from a point P to a circle with center O are inclined to each other at an angle of 80 degree, then angle POA is equal to. For this sum, what we have to do, student? What it has given? It has given the angle between the tangent is 80 degree. Now we have to find angle POA. How to find angle POA? Angle POA is equal to, you have to do 180 minus 80. Then you will get how much? 100. How much is the value of angle POA? Angle POA is equal to what? 100. Are you getting this one? Angle POA is equal to 100. Are you getting this one? Like that you have to do, student. Next, come to next part. See here. Next, again, see the sums belong to trigonometry only. First one belong to circle, which we have done in last slide. Next to come to surface area and volume. Already I have explained. Next to belong to trigonometry only. How much sine A? Sine A it has given 3/4. Then what we have to find? We have to find a tan A. Kaise find karna hai hame tan A? Dekho student, compulsory ye wala question aapko aa raha exam mein, right? Ye topic ka question compulsory hai. To aapko achhe se study karna hai ye wali topic. Ek ratio ke side de raha, dusre ratio ke side aapko kya karna hai? Find karna hai. Sine. What are the sides for sine? Opposite by hypotenuse. And what are the sides for tan? The sides for tan is what? Opposite by adjacent. Are you getting this one? So, aapko chahiye sine ke sides hote hain opposite by hypotenuse. Aapko find karna hai tan wale sides. How to find the sides belong to tan? First, you have to apply Pythagoras theorem. एक राइट एंगल ट्राइंगल लेना है आपको, पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करना है, जिससे आपको मिल जाएगा आपका एडजेसेंट वाला साइड. इफ यू गेट द साइड फॉर एडजेसेंट, देन यू कैन इजीली राइट दैट इज 3/√7. आर यू गेटिंग दिस वन? नेक्स्ट सी स्टूडेंट, नेक्स्ट व्हाट वी हैव टू डू, सी नेक्स्ट
Next is what? C. What it has given next? In triangle ABC, C is equal to 90 degree, AC is equal to BC is equal to 6 centimeter. Then find AB. आपको find करना है AB. कैसे find करना जरा देखो. Here also we have to use Pythagoras theorem. आपको two sides equal दिया, right? आपको two sides equal दिया. In triangle ABC, see here. ABC is one triangle. How much angle C it has given? Angle C 90 degree. AC is equal to BC. Then what we have to find? AB. Now apply Pythagoras theorem. AB square is equal to AC square plus BC square. 6 square plus 6 square. That is 36 plus 36. That equal to 72. If you transfer square from here to here, then you will get root. Then finally you will get 6 root 2. Okay, student. Next, see here. After this again, some belong to surface areas and volume. Already we have done in our last slide. Next, come to find the volume of sphere. This also we have done. Yes, this also we have done. Next, come to this last question, question number 20. What it has asked in question number 20? See here. Question number 20 mein kya pucha hai aap logon ko? See here. In figure, AC is A. Here it has given one diagram. We have to identify in this diagram what is AC. ये डायग्राम में आपको एसी बोलना है. क्या है एसी? यस, आपको आपको ऑप्शंस है. फर्स्ट वाला है रेडियस, सेकंड वाला है कॉर्ड, थर्ड वाला है डायमीटर, फोर्थ वाला है सेकंड. नाउ व्हिच वन इज करेक्ट ऑप्शन? एसी. एसी इज व्हाट? डायमीटर. आर यू गेटिंग दिस वन? नाउ सी हियर स्टूडेंट, लाइक दैट. नेक्स्ट सी हियर व्हाट वी हैव टू डू. नेक्स्ट पार्ट सी अगेन. दिस बिलोंग टू वन मार्क्स ओनली. सी नेक्स्ट, आई विल गो टू नेक्स्ट वन. See, this is also one marks. Next. अब जो एकदम professional हो ना. See, come to this. See here, student. What it has asked in first one question, right? X plus 1 by 2 is equal to 1 by x in standard form. आपको लिखना है standard form of quadratic equation में, right? What is the standard form of quadratic equation? X square plus bx plus c. आपको लिखना है ये वाली equation कौन से form में? X square plus bx plus c is equal to 0 के फॉर्म में लिखना है आपको, राइट? हाउ टू राइट इट? डू द क्रॉस मल्टीप्लिकेशन. x plus 1 डिवाइडेड बाय 2 is equal to 1 by x. डू क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, व्हाट विल यू गेट? x into bracket x plus 1 is equal to 2. आर यू गेटिंग दिस वन? नाउ x स्क्वायर प्लस x is equal to 2. नॉट टेक दिस 2 टू हियर, देन यू विल गेट x स्क्वायर प्लस x माइनस 2 is equal to 0. देन दिस इज योर करेक्ट आंसर. आर यू गेटिंग दिस वन? नेक्स्ट सी हियर स्टूडेंट, व्हाट वी हैव टू डू आफ्टर दिस? इसके बाद आपको क्या करना है? नेक्स्ट आपको लिखना है, राइट द फार्मूला टू फाइंड सरफेस एरिया ऑफ कोन. ये आपको मिल जाता है इफ यू रीड फार्मूलेज वेल. नेक्स्ट, after that we have to solve the pair of equations. Definitely ये type का question आपको रहेगा 2 marks में, compulsory रहेगा 2 marks में. आ रहा समझ में? अभी light दिखाता हूँ, वो जरा compulsory आपको ये question रहेगा 2 marks में. video substitution method से करना है, substitution method से करो. अगर आपको method पूछा, definitely you have to follow that method. क्वेश्चन पूछा आपको, सॉल्व द इक्वेशन बाय सब्स्टिट्यूशन मेथड. यू हैव टू फॉलो सब्स्टिट्यूशन मेथड. इफ इट हैज अ सॉल्व द इक्वेशन बाय एलिमिनेशन मेथड, यू शुड फॉलो एलिमिनेशन मेथड टू सॉल्व दिस पेयर ऑफ इक्वेशंस. अंडरस्टूड? नेक्स्ट आफ्टर दैट स्टूडेंट, आफ्टर दैट अगेन साइन ए इज इक्वल टू 1 बाय रूट 2, देन व्हाट इज मैग्नीट्यूड ऑफ ए? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ मैग्नीट्यूड? इन्हें आपको पूछ रहा एंगल, आपको पूछ रहा एंगल. जस्ट व्हाट इट हैज गिवन? साइन ए इज गिवन. व्हाट इज साइन ए? ये स्क्रीन. व्हाट इज साइन ए स्टूडेंट? ये भी ऊपर का लाइट है. साइन ए लाइट. व्हाट इट हैज गिवन? साइन ए 1 बाय रूट 2. 1 बाय रूट 2. नाउ वी हैव टू फाइंड मैग्नीट्यूड ए. ए वी हैव टू फाइंड. हाउ टू फाइंड ए? सी हियर, कीप दिस साइन ए एज इट इज. अंडरस्टूड? 1 बाय रूट 2. टेल मी स्टैंडर्ड एंगल्स सामने का साइन एंगल व्हिच वैल्यू हैव 1 बाय रूट 2? कौन सा एंगल का वैल्यू 1 बाय रूट 2 है? जस्ट हमारे को मिल जाता साइन 45. क्या है? आर यू गेटिंग दिस वन? साइन 30 इज 1 बाय 2, साइन 45 इज 1 बाय रूट 2, साइन 60 इज रूट 3 बाय 2. तो साइन विल गेट कैंसल, देन ए यू विल गेट व्हाट? 45. अंडरस्टूड? ऐसे आपको करना है. नेक्स्ट आफ्टर दैट नेक्स्ट सी हियर, वहां पे लाइट और थोड़ा सेटअप है ना. दिस आर द सम बिलोंग्स टू व्हाट अगेन? सरफेस एरिया, arithmetic progression, all this. I will skip this one. Next, again, see here, student.
स्टेट थेल्स थ्योरम, डेफिनेटली आपको एक स्टेटमेंट पूछ रहा, राइट? सही बात है, यू हैव टू मेमोराइज ऑल द स्टेटमेंट के बारे में कब क्या सोचते हैं। हाउ मेनी थ्योरम्स स्टूडेंट, देयर आर 5 थ्योरम्स, 4 बिलोंग टू ट्रायंगल्स एंड 1 बिलोंग टू सर्कल, 2 बिलोंग टू सर्कल, टोटल 6 थ्योरम्स, 4 बिलोंग टू ट्रायंगल्स एंड 2 बिलोंग टू सर्कल्स, सी हियर, यू हैव टू memorize all the statements for each and every theorem, right? See, state Thales theorem. क्या है statement Thales theorem का? If a line is drawn parallel to one side of a triangle, then the line will divide the other two sides proportionally or same ratio. Understood? यही है हमारा statement. अगर आप statement लिख देंगे, you will get 1 marks. Next come to sin theta, it has given 3/5. Cos theta, it has given 4/5. Then what it has asked, find the value of sin square theta plus cos square theta. How to find this, C here? Put in place of sin value, in place of cos value. Do the square, you will get 9/25 and 16/25. Then what we have to do? Denominators are same, keep denominator as it is and add the numerators 25/25, then what is your final answer? That is 1. Like that, this is similar. Next, I will go to next one. See next, come to theorem. See here, student, hum jo ye sab topics study kar rahe hain, kis liye study kar rahe hain? How to bring 100 out of 100 marks in maths. Are you getting this one? 100 out of 100 आपको कैसे लेना है मैथमेटिक्स में? देखो, अगर आप मेरे टेक्निक्स फॉलो करेंगे, definitely you can score 100 out of 100 marks in mathematics, right? See here. Now, next part is what? Theorem. Theorem है. Definitely one theorem पूछेगा आपको 5 marks के लिए. Either it may be Thales theorem or Pythagoras theorem or AS similarity criterion or areas of similar triangle. Out of these 4, definitely one will ask for 5 marks. See, BPT, it's how to do this BPT. Already you have studied in your schools, right? And your teachers had taught these things, right? See here, what is basic proportionality theorem? If a line drawn parallel to one side of a triangle, then it will divide the other two sides proportionally or same ratio. Are you getting this one? जब भी हम एक line draw करेंगे parallel to one side of a triangle, तो लाइन क्या करता? अदर टू साइड्स को डिवाइड करता. कैसे डिवाइड करता? प्रोपोर्शनली और सेम रेशियो. सी, दिस इज अवर ट्रायंगल. सी, इसमें हम एक लाइन ड्रॉ करें पैरेलल टू वन साइड ऑफ ए ट्रायंगल. कौन सा लाइन ड्रॉ करें? डी इसके पैरेलल ड्रॉ करें, बीसी के. तो डी क्या करता? अदर टू साइड को डिवाइड करता. कैसे डिवाइड करता? प्रोपोर्शनली. दिस इज अवर प्रूफ पार्ट. AD डिवाइडेड बाय DB इज इक्वल टू AE बाय EC. आर यू गेटिंग दिस वन? ये हमारा प्रूफ पार्ट है. कैसे इसको प्रूफ करें? आर यू गेटिंग दिस वन? जस्ट आपको क्या करना है, टू केसेस में प्रूफ करना है. फर्स्ट केस के लिए आपको क्या करना है? आपको लेना है ट्राइंगल AD, उसके साथ आपको लेना है ट्राइंगल BD, और आपको अप्लाई करना है एरिया. सी, वी हैव डन हियर. सी, हाउ टू प्रूव इट? देखो, प्रूफ करने के लिए फर्स्ट आपको टू थिंग्स पर कॉन्सेंट्रेशन करना है, राइट? हर स्टेटमेंट के लिए, हर स्टेटमेंट में आपको मिलेंगे टू थिंग्स. फर्स्ट वाला आपको मिलेगा हाउ टू ड्रॉ डायग्राम, एंड सेकेंड वाला मिलेगा what we have to prove. Are you getting this one? Statement kya hai? Ek line draw kare parallel to one side of a triangle. So just hume likhna hai statement mein. Kya likhna hai? Data mein? In triangle ABC, D is a parallel to BC. D kiske parallel draw kare hum? BC ke parallel draw kare. Next, what we have to prove? Next part kya tha? Proof part. What is our proof part? AD by DB, AE by EC. ये जो लाइन है ना डी, डी डिवाइड करता अदर टू साइड्स को. कैसे डिवाइड करता? प्रोपोर्शनली. तो AD डिवाइडेड बाय DB, AE डिवाइडेड बाय EC. ये हमें क्या करना है? प्रूफ. हर प्रूफ के लिए हमें चाहिए कंस्ट्रक्शन. कंस्ट्रक्शन आपको याद रखना है, राइट? हर थ्योरम के कंस्ट्रक्शन आपको मेमोराइज करना है. कंस्ट्रक्शन आपको ना स्टेटमेंट से मिलता, कंस्ट्रक्शन आपको डेटा से मिलता, राइट? तो आपको कंस्ट्रक्शन इसका याद रखना है. इसमें टू कंस्ट्रक्शन करें. एक वाला कंस्ट्रक्शन क्या है? बी एंड सी डी आर ड्रॉन, DM perpendicular on AC and EN perpendicular on AB. Next, in proof, what we are doing? We are taking two triangles and we are applying area. First, we have taken triangle ADE. With that, we are taking triangle BDE. Are you getting this one? ADE ke saath hum le liye BDE aur hum apply kar rahe hain area. Half into base into height, half into base into height. After that, who are the similar things here? The similar things are what? EN and EN, right? And this 1/2 and 1/2. Then what is remaining here? AD by DB. Next, again we are taking again two more triangles. What are those two triangles? One is triangle AD, another one is triangle CDE. ये दो triangles ले रहे हैं और इसमें भी हम क्या apply कर रहे हैं?
एरिया, हाफ इंटू बेस्ड इंटू हाइट, हाफ इंटू बेस्ड इंटू हाइट. तो होता है क्या, दिस हाफ एंड हाफ विल गेट कैंसल, डीएम डीएम विल गेट कैंसल, देन व्हाट इज रिमेनिंग हियर, एई बाई ईसी. देखो स्टूडेंट, आप लोगों को एक चीज इसमें डाउट रहता, राइट? देखो हमारा ये जो ट्राइंगल एडीई है, जो ट्राइंगल एडीई है, एडीई ट्राइंगल में जो परपेंडिकुलर रहता हम उसको लेते हैं हाइट. आर यू गेटिंग दिस वन? जो परपेंडिकुलर रहता उसको हम लेते हैं हाइट, और जिस पर परपेंडिकुलर रहता उसको हम लेते हैं बेस. अंडरस्टूड? हु इज परपेंडिकुलर हियर? EN इज परपेंडिकुलर, एंड हु इज बेस हियर? ADE इज बेस. आर यू गेटिंग दिस वन? नेक्स्ट, नेक्स्ट फॉर दिस ट्राइंगल BDE, BDE इज ट्राइंगल लाइक दैट. ट्राइंगल BDE, इट इज लाइक दैट. कैसे है BDE ट्राइंगल, देखो जरा अभी, राइट? BDE ट्राइंगल में आप लोगों को अंडरस्टैंड नहीं होता कौन बेस है कौन हाइट है. देखो BDE एक ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल है. इफ यू रोटेट दिस ट्राइंगल, अगर आप इसको रोटेट करेंगे राइट, तो आपको ऐसे ट्राइंगल मिलेगा, राइट? इट विल बी लाइक दैट. सी दिस इज B एंड दिस इज D एंड दिस इज E. आर यू गेटिंग दिस वन? डेफिनेटली हम इसमें बता सकते हैं कौन है बेस, BDE है बेस. एंड हु इज हाइट हियर? नो वन इज हाइट हियर. तो ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल में क्या होता, आप बेस को एक्सटेंड करना है और यहां से आप एक क्या ड्रॉ करना है, परपेंडिकुलर. तो डेफिनेटली हमारा परपेंडिकुलर क्या होता, हमारा परपेंडिकुलर होता EN. क्या होता हमारा परपेंडिकुलर? EN. अंडरस्टूड? तो वही कर रहे हैं हम, हमारा परपेंडिकुलर है EN और हमारा बेस है BDE. नेक्स्ट पार्ट में भी वैसे ही है, हमारा बेस होता EC और हमारा परपेंडिकुलर होता DM. सो दिस दिस विल गेट कैंसल, देन वी गॉट टू इक्वेशन. इफ यू कंपेयर टू इक्वेशन, फाइनली यू विल गेट दिस प्रूफ. अंडरस्टूड स्टूडेंट? नेक्स्ट कम टू नेक्स्ट पार्ट ऑफ दिस. सी स्टूडेंट, वन मोर थ्योरम. दिस इज द थ्योरम, सेकेंड थ्योरम ऑफ यूर ट्राइंगल चैप्टर. इफ टू ट्राइंगल्स आर इक्विएंगुलर, देन देयर करस्पॉन्डिंग साइड्स आर इन प्रोपोर्शन. आर यू गेटिंग दिस वन? इसको बोलते हैं हम एंगल एंगल सिमिलैरिटी क्राइटेरियन, और AAA भी बोल सकते हैं इसको. समझ में आ रहा है? तो क्वेश्चन हमारे को, स्टेटमेंट आप लोगों को याद रखना है, आप लोगों को थ्योरम पूछता है, स्टेट एंड प्रूफ. आपको स्टेटमेंट भी लिखना है और उसका प्रूफ भी करना है. स्टेटमेंट के लिए 1 मार्क रहेगा, प्रूफ के लिए 4 मार्क्स रहेंगे, राइट? आपको स्टेटमेंट अच्छे से लिखना है और प्रूफ भी अच्छे से करना है. तो हमारा थ्योरम क्या है, टू ट्राइंगल्स ड्रॉ करना है और दोनों ट्राइंगल्स क्या रहना, इक्विएंगुलर. डू यू नो द मीनिंग ऑफ इक्विएंगुलर? उनके एंगल्स मस्ट क्या रहना, इक्वल. तो हम दो ट्राइंगल लिए, एक ट्राइंगल लिए ABC और एक ट्राइंगल लिए DEF. एंगल A का इक्वल एंगल D, एंगल B का इक्वल एंगल E, एंड एंगल C का इक्वल एंगल F. नेक्स्ट, व्हाट वी हैव टू प्रूव, इफ टू ट्राइंगल्स आर इक्विएंगुलर, देन देयर करस्पॉन्डिंग साइड्स आर इन प्रोपोर्शन. करस्पॉन्डिंग साइड किसमें रहती है, प्रोपोर्शन में. AB का DE, BC का EF एंड AC का DF. बात खत्म. नेक्स्ट, प्रूफ के लिए हमें चाहिए कंस्ट्रक्शन. जस्ट हम कंस्ट्रक्शन करें, मार्क पॉइंट G एंड H ऑन AB एंड AC such that AG is equal to DE, AH is equal to DF, join G and H, right? इसके लिए एक साइड स्टेटमेंट है और एक साइड आपको 100% रीजन लिखना है. बच्चों के मार्क्स कट किधर होते हैं थ्योरम में? बच्चे रीजन नहीं लिखते, आपको कंपलसरी रीजन देना है. अगर आप रीजन नहीं लिखेंगे, डेफिनेटली यू विल लूज यूर मार्क्स, राइट? आपको कंपलसरी स्टेटमेंट के साथ उसके रीजन देना है, राइट? अभी आपको करना है टू ट्राइंगल सेलेक्ट और उन दोनों को प्रूफ करना है कॉन्ग्रंट. विच टू ट्राइंगल्स यू हैव टू सेलेक्ट? गिवन ट्राइंगल हमें नहीं लेना है, गिवन को छोड़कर लेना है. गिवन को छोड़कर कौन है ट्राइंगल? एक है ट्राइंगल AGH और एक है ट्राइंगल DEF, राइट? दोनों ट्राइंगल में वट आर द थिंग्स आर सेम? द थिंग्स आर सेम, सी हियर, द साइड AG इज इक्वल टू DE. AG का साइड किसके इक्वल है? DE के इक्वल है. हाउ? कंस्ट्रक्शन. एंड वन एंगल इज सेम, GAH इज इक्वल टू ADF बाई डेटा. डेटा में है ना, A का इक्वल D है. नेक्स्ट, उसके बाद AH इज इक्वल टू DF. हाउ? अगेन दिस बाय कंस्ट्रक्शन ओनली, राइट? नाउ थ्री थिंग्स आर सेम बाय यूजिंग SAS congruence rule. बाय यूजिंग SAS congruence rule, सी हियर, ट्राइंगल AGH इज congruent टू ट्राइंगल DEF, राइट? If two triangles are congruent, and we knows already, if two triangles are congruent, then everything belong to those two triangles are what? Same. अगर कोई two triangles congruent हैं, तो उनकी हर चीज क्या रहती है? Equal रहती है. तो अभी हम लेना है, अभी तक क्या क्या same था? Two side equal थे और एक angle equal था. उनके left things भी क्या रहते हैं? Equal रहते हैं, right? तो यहाँ से G equal रहता, यहाँ से G equal रहता, right? यहाँ से G equal रहता. See here. Thank you.
नेक्स्ट सी हियर, इधर से जी इक्वल रहता, अरे सी इधर से जी इक्वल रहता और इधर से इक्वल रहता, राइट, अगेन इधर से एच इक्वल रहता और इधर से एफ इक्वल रहता, आर यू गेटिंग दिस वन, फिर इधर से जी एच वाला साइड, फिर इधर से ई एफ वाला साइड भी क्या रहते हैं इक्वल, ये कब होता है, आफ्टर प्रूविंग द टू ट्राइंगल्स एज व्हाट कॉन्ग्रेंट, अभी हम प्रूफ कर दिए दोनों ट्राइंगल को कॉन्ग्रेंट है बोलकर, राइट, एवरी थिंग्स आर इक्वल, आउट ऑफ दिस वी आर गिवन वन एज इक्वेशन वन, इसको दे दो इक्वेशन वन, इसको दे दो इक्वेशन नंबर वन, और आपको सेकेंड इक्वेशन मिलेगा आपको डेटा से, सेकेंड इक्वेशन आपको लाना है डेटा से, इसमें और डेटा में आपको चेक करना है, राइट, डेटा में और इसमें चेक करना है, इसको दे दो वन और इसको दे दो आप इक्वेशन नंबर टू, राइट, इसको आपको देना है इक्वेशन नंबर टू, नाउ कंपेयर वन एंड टू, इफ यू कंपेयर वन एंड टू व्हाट आर द थिंग्स आर सेम हियर, एंगल डीईएफ इज इक्वल टू एंगल डीईएफ, देन एंगल एजीएच इज इक्वल टू एबीसी, इफ एजीएच इज इक्वल टू एबीसी, नाउ टेल मी व्हिच काइंड ऑफ एंगल इज दिस, कौन से टाइप के एंगल है ये, एंगल एजीएच एंड एंगल एबीसी, दिस टू एंगल्स वी कैन कॉल इट एज व्हाट corresponding angles, and we know if corresponding angles are equal then sides are what, parallel, agar corresponding angle equal hain to sides kya hote hain, parallel, do hame mil gaya gh parallel to bc, if gh parallel to bc, pehle parallel nahi the abhi parallel mil gaye, agar parallel ho gaye to hum isme kya kya apply kar sakte hain, hum isme apply kar sakte hain bpt aur isme apply kar sakte hain uske corollaries, right, to just hum apply kare corollary third, do you know corollary third, corollary third अप्लाई करे कोरोलरी थर्ड, सी हियर क्या है थर्ड कोरोलरी, फुल लेंथ डिवाइडेड बाय अपर पार्ट, फुल लेंथ डिवाइडेड बाय अपर पार्ट एंड दिस फुल लेंथ डिवाइडेड बाय अपर पार्ट, नाउ वी गॉट द न्यूमरेटर्स ऑफ अवर प्रूफ, नाउ वी नीड डिनोमिनेटर एंड ऑलरेडी वी हैव प्रूव्ड ट्राइंगल एजीएच इज कॉन्ग्रेंट टू ट्राइंगल डीईएफ, देन इन प्लेस ऑफ एजी वी कैन राइट डी, इन प्लेस ऑफ जीएच वी कैन राइट डीएफ, इन प्लेस ऑफ एएच वी कैन राइट डीएफ, दिस इज अवर प्रूफ स्टूडेंट, now I will go to next, see here, next is what, next theorem, that is areas of similar triangles, practice this, next one more theorem, that is what, Pythagoras theorem, next wala hai Pythagoras theorem, what is Pythagoras theorem, already it has asked in pre-board exam, right, majority of the time the Pythagoras theorem has asked, dekho student jitne bhi aapke exams hue previous exams 2020 वाले 2019 वाले मेजोरिटी ऑफ द एग्जाम में पूछा पाइथागोरस थ्योरम, आपको अच्छे से स्टडी करना है, क्या है पाइथागोरस थ्योरम, इन ए राइट एंगल ट्राइंगल द स्क्वायर ऑफ हाइपोटेनस इज इक्वल टू द सम एंड स्क्वायर्स ऑफ अदर टू साइड्स, सी हियर, तो स्टेटमेंट से हमें मिलेगा डायग्राम, एक राइट एंगल ट्राइंगल ड्रॉ करना है और एंगल बी कितना लेना है 90, एंगल बी कितना लेना है हमें 90, सी हियर, here now we have to draw one right angle triangle, see this is one right angle triangle abc, right, and we have to take right angle on b, ek hame right angle lena hai kaun se point par, b par, to abhi hum ek right angle triangle draw kare abc and angle b is what 90 degree, what we have to prove, the side of hypotenuse square is equal to the sum and square of other two sides, right, to hypotenuse hai ac is equal to who are other two side ab and bc, that is AB square plus BC square, to prove this one we need construction, again we have drawn BD is perpendicular on AC, BD kis pe perpendicular draw kare hum, AC par draw kar diye BD perpendicular on AC, and proof one side statement another side reason, this is all, this proof you can do in two cases, in first case you have to take one big right angle triangle with one small right angle triangle, are you getting this one, and prove those two triangles as what equiangular, ek bada right angle triangle lena hai aur ek chota right angle triangle lena hai aur dono right angle triangle ko aapko prove karna hai equiangular, agar unke angles equal ho jayenge to zaruri hai dono similar ho jate hain aur similar ho gaye to unke sides ko hum likhna hai proportion mein, unke sides ko hum likhna hai proportion mein, I have written the sides in proportion, see here ab divided by ad, ac divided by ab, now do the cross multiplication, you will get ab square is equal to ac into ad, now give this as equation 1, our case 1 has
we have done case 1. Next, go to case 2. Next, go to case 2. Next, we will go to case 2. What is case 2? See here. Again, we have to take one big right angle triangle with one small right angle triangle. That is triangle ABC and triangle BDC. Now, in that angle B and angle D are 90 degree. Again, ACB is common and remaining angle, no need to write. Again, we got triangles equiangular. If triangles are equiangular, then they are what? Similar. If they are similar, we can write their sides in proportion. Next, what we have to do? Do the cross multiplication. You will get one more equation. Now, that equation 1 and equation 2, you have to add. If you add equation 1 and 2, then LHS will add to LHS and RHS will add to RHS. Now, what is common in between this? The common in between this is what? What is the common between in this? The common between in this is what? AC. If what is AC is common means, then what is remaining inside? AD plus DC. And we know. And we knows. What is AD plus DC? See, this is our right angle triangle. This is our right angle triangle. This is our right angle triangle. Wait for a minute. This is our right angle triangle. This is A, this is B, and this is C, and this is 90, and this is our perpendicular. Are you getting this one? So, abhi hamare ko kya karna hai? AD plus DC. What is the sum of AD plus DC? That is AC. Part plus part, we write full. Understood? AD plus DC is AC. If you multiply, then you will get your proof. Now, next part is student. Next part is what? State and proof. Pythagoras, already we have done. Another method hai, uska aur ek method hai. Yes, next come to. Again, this is alternate method. Next, after that. Now, come to circle theorem, right? This theorem definitely ask in 3 marks. Compulsory aapko aata theorem 3 marks par, right? Compulsory 3 marks ke liye theorem hai. Right? Circle mein aapko milenge 2 theorems. One theorem from tangent from external point to the circle are equal, and one more theorem, radius on point of contact is perpendicular to the tangent. Aapko aise two theorems milenge circle chapter mein. Definitely two theorems mein se compulsory puchega 1 marks ke liye. Sorry, 3 marks ke liye. One theorem compulsory, it will ask for 3 marks. See here. See, this is theorem number first. Prove that the tangent at any point of a circle is perpendicular to the radius through the point of contact. आपको क्या करना है? एक circle बनाना है, right? और उस पर एक tangent लेना है और उस पर एक radius लेना है. Who is tangent here? AB. Who is radius here? OP. And after that, what we have to prove? We have to prove this OP is perpendicular on AB. Proof क्या करना है हमें? OP किस पर perpendicular है? बोलकर proof करना है AB पर. यही पूछ रहा ना statement में. क्या पूछ रहा statement में? स्टेटमेंट में पूछ रहा टेंजेंट एट एनी पॉइंट ऑफ ए सर्कल इज परपेंडिकुलर टू द रेडियस थ्रू द पॉइंट ऑफ कांटेक्ट. ये जो रेडियस आ रहा ना पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पर, उन्हें परपेंडिकुलर है बोलकर प्रूफ करना है. किस पर परपेंडिकुलर? टेंजेंट पर. दैट्स वी आर डूइंग. नाउ राइट इन डेटा. व्हाट विल यू राइट इन डेटा? हु इज द सेंटर ऑफ द सर्कल? नेक्स्ट, ए बी इज द टेंजेंट, पी इज द पॉइंट ऑफ कांटेक्ट. नेक्स्ट, व्हाट वी हैव टू प्रूव? वी हैव टू प्रूव ओपी परपेंडिकुलर ऑन ए बी. Next, after that, to do this one, we need construction. What we are doing construction? Mark a point Q on AB and join OQ, which meets the circle R. See here. Next, start proof. What we have to prove here? One side statement, another side reason. We know, student, in circle, all radius are equal. OP radius is equal to OR radius. OP radius is equal to OR. Because in circle, all radii are what? Equal. Next, after that, OQ. OQ. OQ is the line. Its length is greater than what? OR. If OQ is the line greater than R, that means OQ is again greater than what? OP. Because OR and OP are what? OR and OP are what? OR and OP are what? Radius. Radius of same circle. See here. Through this, we get one conclusion. What we will get conclusion? See here, student. One thing you should remember in geometry. In geometry, suppose this is a point and this is a line. ये line को ये point से सबसे nearest distance जो रहता है उन्हें compulsory इसको perpendicular रहता. आ रहा समझ में? Suppose एक point है और ये line है. ये point से ये line को जो सबसे nearest वाला distance रहता, उन्हें always उसको क्या रहता? Perpendicular. तो हमारा nearest वाला distance यही है. What about this one? This one, this one, this one. They are not nearest to that line. वो line के nearest नहीं है, right? तो नियरेस्ट वाला डिस्टेंस ऑलवेज क्या रहता? परपेंडिकुलर. तो हमें
ये टू लाइन से क्या कंक्लूजन मिल रहा, हमें ये टू लाइन से कंक्लूजन मिल रहा, OQ इज नॉट द नियरेस्ट डिस्टेंस फ्रॉम द लाइन AB. OQ नियरेस्ट डिस्टेंस नहीं है, कौन से लाइन से, AB से. देन हु इज द नियरेस्ट डिस्टेंस फ्रॉम द लाइन AB? OP, OP इज द नियरेस्ट डिस्टेंस फ्रॉम द लाइन AB. अंडरस्टूड? विद द विद दिस टू लाइन्स वी कैन राइट द रेडियस OP इज परपेंडिकुलर ऑन AB. This is our proof. The radius OP is perpendicular on AB. Understood? Next, see here. Next one. Next theorem. See, student, majority of the time this theorem it has asked for 3 marks, right? Majority time ये theorem पूछा है student 3 marks के लिए. बहुत easy theorem है. आप लोगों को theorem अच्छे से study करना है. अगर आप theorem अच्छे से study करेंगे, definitely आपको 8 marks मिलेंगे. मैं ऑलरेडी आपको 3 theorems एक्सप्लेन करा ट्राइंगल्स के, और ये सर्कल्स वाले ऑलरेडी 1 एक्सप्लेन करा, ये सेकंड वाला है. क्वेश्चन क्या पूछ रहा, सॉरी स्टेटमेंट क्या बोल रहा, स्टेटमेंट व्हाट इज स्टेटमेंट हियर, प्रूव दैट द टेंजेंट्स ड्रॉन टू ए सर्कल फ्रॉम एन एक्सटर्नल पॉइंट आर इक्वल. एक्सटर्नल पॉइंट से सर्कल पे अगर हम टेंजेंट ड्रॉ करें उनके लेंथ क्या रहते हैं स्टूडेंट, इक्वल रहते हैं. तो एक्सटर्नल पॉइंट से हम सर्कल पे टेंजेंट ड्रॉ करें, हु इज एक्सटर्नल पॉइंट पी, हु इज अवर सर्कल एंड विद सेंटर ओ, एंड हु आर टेंजेंट्स हियर ए पी एंड बी पी. तो जितना भी डायग्राम में हमें लिखना है डेटा में, ओ इज द सेंटर ऑफ द सर्कल, पी इज द एक्सटर्नल पॉइंट, नेक्स्ट पी ए एंड पी बी आर वॉट टेंजेंट्स, नेक्स्ट वॉट वी हैव टू प्रूव, पी ए इज इक्वल टू पी बी, विद दैट कंस्ट्रक्शन ओ ए ओ बी एंड ओ बी वी हैव टू ज्वाइन. नाउ प्रूफ, वॉट वी हैव टू डू इन प्रूफ, वी हैव टू टेक टू ट्राइंगल्स हियर, टू ट्राइंगल्स आर हियर स्टूडेंट, वेट फॉर ए मिनट, हियर टू ट्राइंगल्स आर हियर स्टूडेंट. वॉट आर टू ट्राइंगल्स? One is triangle AOP, another one is triangle BOP. आपको two triangle लेना है, एक है AOP और एक है triangle BOP. ये two triangles लेना है और आप इसको congruent proof करना है. And you know the congruence rule for two triangles, right? See, I have taken two triangles AOP and BOP. In that OA is equal to OB because radii of same circle. Next OAP is equal to OABB, that is 90 degree. How radius drawn on point of contact is perpendicular to the tangent. Next, hypotenuse OP is equal to hypotenuse OB, that is common side. Now, with these three lines, we can write triangle AOP is congruent to triangle OBP. Then PA is equal to what? PB. This is our proof according to CBCT. See, next, go to next part. See here, student. Now, come to this. See, already main aapko explain kara, pair of linear equation mein ek method puchhega, right? या तो एलिमिनेशन आएगा आपको या नहीं तो सब्स्टिट्यूशन, अदरवाइज मेथड नहीं पूछेगा आपको, टू लाइंस दे देता, राइट? लाइक द टू इक्वेशंस इट हैज गिवन, वी हैव टू सॉल्व दिस टू इक्वेशंस, राइट? विच वन मेथड इज यू आर गेटिंग इजी, डू दैट मेथड ओनली, राइट? आपको जो मेथड इजी लग रहा आप वो मेथड से सॉल्व करना है. अगर मेथड पूछा तो डेफिनेटली आपको मेथड अप्लाई करना है, राइट? सी, टू लाइंस आर हियर इक्वेशंस ऑफ लाइन, 2x + y = 6, 2x minus y is equal to 2. Solve this, plus y minus y will get cancelled. 2x plus 2x, that is 4x, is equal to 8. Now what we have to do? X we got finally 2. Put that x 2 in any one equation. If you put x as 2 in any one equation, then you will get finally y. How much you will get? Y minus 2. See this, x is equal to 2 and y is equal to minus 2 are the solutions of this what equation. See here, student. इसके जैसे आप लोगों को और 4-5 इक्वेशंस हैं आपकी प्रैक्टिस के लिए. इफ यू वांट टू डू द प्रैक्टिस, यू कैन फॉलो दिस इक्वेशंस, राइट? अगर आप प्रैक्टिस अच्छे से करना चाहते हैं तो आपको ये इक्वेशंस फॉलो करना है. अंडरस्टूड? नेक्स्ट सी हियर स्टूडेंट, आफ्टर दैट नेक्स्ट सी अगेन एलिमिनेशन मेथड ओनली. अभी मैं स्टडी करे, राइट? एलिमिनेशन मेथड में मार्क्स किधर जाते हैं स्टूडेंट, बच्चों के? Majority of the student, they lose their marks in elimination method, right? कहां पर loss होते हैं marks? देखो जरा अभी, देखो student, हमारे equation से 10x plus 3y is equal to 75 and 6x minus 5y is equal to 11. ये हमारे two equations हैं. First हमें equation को balance करना है. अगर आप equation को balance करेंगे तो definitely eliminate होते हैं, right? तो देखो हमारे two in these two equations, right? ना x वाले टर्म बैलेंस है ना y वाले टर्म बैलेंस है. x वाले टर्म भी बैलेंस नहीं है और y वाले टर्म्स भी बैलेंस नहीं है. हमें बैलेंस करना है, या तो x को बैलेंस करना है या नहीं तो
y को बैलेंस करना है, मैं बैलेंस कर रहा हूं x को, टू बैलेंस दिस टू इक्वेशंस, राइट। x वाला टर्म हमें बैलेंस करना है, मल्टीप्लाई कर रहा हूं इक्वेशन 1 को 5 से और इक्वेशन 2 को 3 से। इफ यू मल्टीप्लाई देन यू विल गेट, सॉरी y वाले टर्म बैलेंस कर रहे हैं, x वाले टर्म बैलेंस नहीं कर रहे, हम ये इक्वेशन में बैलेंस कर रहे हैं y वाले टर्म्स। तो y वाले टर्म्स बैलेंस करने के लिए फर्स्ट वाली इक्वेशन का y का कोएफिशिएंट अगर मल्टीप्लाई करेगा सेकंड इक्वेशन को, और सेकंड वाली इक्वेशन का y वाला कोएफिशिएंट अगर मल्टीप्लाई करेगा फर्स्ट इक्वेशन को। इफ यू मल्टीप्लाई दिस देन y टर्म विल गेट बैलेंस, आफ्टर दैट यू विल गेट 68x इज इक्वल टू 408, देन फाइनली डिवाइड दिस यू विल गेट 6, पुट दिस 6 इन एनी वन इक्वेशन 1 और 2 you will get y, then finally you will get x is equal to 6 and y is equal to 5. Are you getting this one? तो ऐसे आपको questions definitely आएंगे exam में, तो आपको अच्छे से study करना है. Next student after this, next question is for graph. Graph compulsory 4 marks के लिए रहेगा, right? Graph के लिए आपको 3 rules याद रखना है. First one, आपको x और y coordinate अच्छे से find करना है, right? First you have to find x and y coordinate. Right. Well, then after that, what you have to do? आपको अच्छे से उसको denote करना है Cartesian plane पर. After that, you have to sketch the line. See student, graph में आपको 3 types के graph मिलेंगे, right? First one आता graph में 3 types के graph मिलेंगे. First वाला intersecting line आता. Next second वाला parallel line और third वाला आता coincident line. Like that. Are you getting this one? You have 3 graphs. Out of these 3 graphs, one will ask for 4 marks. Ya to intersecting wala puchega, ya ne to parallel wala, ya ne to coincident wala. Tino mein se ek graph aapko draw karna hai. And one more thing you should remember. Ek cheez aapko acche se yaad rakhna hai. Graph aapko complete draw karna hai. Kaise complete draw karna hai? See, ye aapka Cartesian plane hai, right? ये आपका कार्टेशियन प्लेन है, राइट? अगर सपोज एक इक्वेशन ऑफ लाइन ऐसा आ गई और एक इक्वेशन ऑफ लाइन यू विल गेट लाइक दैट, तो आपको ऐसे ऐसे छोड़ना नहीं है, राइट? आपको एक परफेक्ट ग्राफ ड्रॉ करना है. आपको मैं बोला 3 टाइप्स के ग्राफ रहेंगे, एक रहेगा इंटरसेक्टिंग, एक रहेगा पैरेलल और एक रहेगा कोइंसिडेंट. तो आपको परफेक्ट ग्राफ ड्रॉ करना है. अगर इतना लाइन आ रहा, थोड़ा इसको एक्सटेंड कर दो, राइट, तो आपको एक परफेक्ट शेप वाला ग्राफ मिलता, राइट? तो आपको परफेक्ट शेप वाला ग्राफ ड्रॉ करना है और आपको कंपलसरी स्केल लिखना है. स्केल डेफिनेटली लिखना है ग्राफ शीट पर. यू हैव टू राइट स्केल कंपलसरी. आर यू गेटिंग दिस वन? स्केल आपको कंपलसरी लिखना है. तो ग्राफ आपको कंपलसरी पूछेगा स्टूडेंट 4 मार्क्स पर. नेक्स्ट, दिस इज वन ग्राफ. ये एक इंटरसेक्टिंग ग्राफ है. तो कैसे इसको सॉल्व करें हम? 2 इक्वेशन से दिया था स्टूडेंट, x माइनस 2y इज इक्वल टू 0 एंड सेकेंड वन 3x प्लस 4y इज इक्वल टू 20. It has given 2 different equation. See the first one equation, what is x minus 2y? Now in that we are taking first x is equal to 2. If you take x is equal to 2, then y you will get how much? 1. Next, second we have taken x is equal to 4, then definitely y you will get how much? 2. In place of x you have to take 4, transfer this 4 to here, that will become minus 4. Then if you transfer that minus 4 is equal to 2y, minus 4 is equal to 2y is equal to 0. Wait for a minute. In place of x, we are taking 2. See here. See, this is our equation. X minus 2y is equal to 0. In place of x, we are taking 4. If you take 4, what will happen? Transfer this 4 to that side. This is minus 2y is equal to minus 4. Then y is equal to minus 4 by minus 2. Minus minus will get cancelled, 2 ones are 2 twos are, then finally y you will get 2. Understood? Like that. Next you have to take x as 6. X aapko 6 lena hai. What is our equation? X minus 2y is equal to 0. 6 minus 2y is equal to 0. Now minus 2y is equal to 0 minus 6. Next, finally minus 2y is equal to minus 6. Y is equal to minus 6 by minus 2. This get cancelled. Finally, y you will get what? 3. Like that we have to denote, locate this point on the graph sheet. The point ko hume locate karna hai graph sheet par. Abhi kya karenge? X2 lena hai aur y kitna lena hai? 1. X2 lena hai aur y kitna lena hai? 1. X2 aur y1 lena hai. Next,
एक्स फोर लेना है, वाई कितना लेना है, टू, एक्स फोर एंड वाई टू, एंड एक्स सिक्स वाई थ्री, एक्स सिक्स वाई थ्री, एंड टेक वन लाइन, दैट लाइन शुड पास फ्रॉम दोस थ्री पॉइंट्स, राइट? इफ यू ड्रॉ लाइक दैट यू विल गेट वन ग्राफ, दिस टाइप ऑफ ग्राफ वी कैन कॉल इट एज व्हाट, इंटरसेक्टिंग ग्राफ. नेक्स्ट, आफ्टर दैट, नेक्स्ट अगेन वन मोर क्वेश्चन फॉर ग्राफ ओनली, प्रैक्टिस दिस क्वेश्चन. सी दिस, विच टाइप ऑफ ग्राफ दिस स्टूडेंट, कौन से टाइप का ग्राफ है ये, कौन से टाइप का ग्राफ बोलेंगे आप इसको, इसको आप बोलेंगे कोइंसिडेंट, राइट? हियर यू आर गेटिंग कोइंसिडेंट लाइंस, एक लाइन है उसके ऊपर ही आपको और एक लाइन मिल रहा, आर यू गेटिंग दिस वन, एक लाइन है उसके ऊपर ही आपको और एक लाइन मिल रहा, राइट? एक लाइन है उसके ऊपर आपको और एक लाइन मिल रहा, दिस वी कैन कॉल इट एज व्हाट, कोइंसिडेंट ग्राफ. डू दिस. नेक्स्ट, आफ्टर दैट अगेन वन मोर ग्राफ दैट इज पैरेलल, पैरेलल वाले आ रहे हैं ना, पैरेलल लाइंस आ रहे, राइट? सी हियर, सी ऑलरेडी इट हैज गिवन टू इक्वेशन, वन इज x प्लस टू वाई माइनस फोर इज इक्वल टू जीरो, एंड सेकेंड वन इज टू एक्स प्लस फोर वाई इज इक्वल टू माइनस ट्वेल्व इज इक्वल टू जीरो. स्टूडेंट ऑलरेडी आप कंडीशन स्टडी करे, करे नहीं करे, फर्स्ट वाली कंडीशन क्या है हमारी, ए वन बाई ए टू इज इक्वल टू बी वन बाई बी टू इज इक्वल टू सी वन बाई सी टू, दिस इज फॉर कोइंसिडेंट लाइन. नेक्स्ट सेकेंड वन, ए वन बाई ए टू इज इक्वल टू बी वन बाई बी टू बट नॉट इक्वल टू सी वन बाई सी टू, एंड थर्ड वन, ए वन बाई ए टू नॉट इक्वल टू बी वन बाई बी टू. सी दिस आर द थ्री कंडीशंस, आपको ये थ्री कंडीशंस फॉलो करना है, राइट? तो देखो ये जो हमारे गिवन इक्वेशंस हैं, गिवन इक्वेशंस, फर्स्ट वन इज x प्लस टू वाई माइनस फोर, एंड सेकेंड वन इज टू एक्स प्लस फोर वाई माइनस ट्वेल्व इज इक्वल टू जीरो. आप इक्वेशंस को देखकर बोल सकते हैं कौन से टाइप का ग्राफ आने वाला है, जस्ट आपको इक्वेशन केयरफुल्ली देखना है. एक्स का कोएफिशिएंट है वन, एक्स का कोएफिशिएंट है टू, जब इनके हम रेशोज निकालेंगे तो इसका मिलेगा रेशो वन बाई टू. नेक्स्ट, एक्स का कोई, वाई का कोएफिशिएंट है टू और वाई का कोएफिशिएंट है फोर, जब आप इसका रेशो निकालेंगे तो आपको मिलेगा रेशो वन बाई टू. नेक्स्ट, व्हाट इज अवर कांस्टेंट फोर एंड व्हाट इज अवर कांस्टेंट ट्वेल्व, तो माइनस फोर बाई माइनस ट्वेल्व, तो आपको इसका रेशियो मिलेगा वन बाई थ्री. आर यू गेटिंग दिस वन? विद दिस वी कैन इजीली से विच कंडीशन हैज सेटिस्फाइड हियर, ए वन बाई ए टू इज इक्वल टू बी वन बाई बी टू बट नॉट इक्वल टू सी वन बाई सी टू. इफ यू ड्रॉ द ग्राफ ऑफ दिस इक्वेशन डेफिनेटली यू विल गेट वॉट, टू लाइन्स, एंड दोस टू लाइन्स शुड बी वॉट, पैरेलल. अंडरस्टूड? गॉट इट? Next, after that, one more graph for intersecting. Practice this. Next, now see here. This solve graphically only. This one more graph. One more graph. See, student, here I have given 11 or 12 practice question for graph, right? I say 11, 12 questions hain aapko graph draw karne ke liye. आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना है, राइट? फॉलो दिस इक्वेशंस टू ड्रॉ द ग्राफ. आर यू गेटिंग दिस वन? तो ये 10, 12 इक्वेशंस हैं ग्राफ ड्रॉ करने के लिए, आप ये फॉलो करो, डेफिनेटली यू विल गेट गुड मार्क्स इन ग्राफ पार्ट. नेक्स्ट कम टू स्टूडेंट दिस फॉर्मूला मेथड. इसके बाद आपको आ रहा फॉर्मूला मेथड. देखो स्टूडेंट, जितने मैं टॉपिक्स आप लोगों को एक्सप्लेन कर रहा हूँ, हर टॉपिक वाला क्वेश्चन रहेगा आपको क्वेश्चन पेपर में, राइट? तो अगर आपको अच्छे मार्क्स लेना है तो जितने भी मैं टॉपिक्स आप लोगों को बोल रहा हूँ आप उसको अच्छे से प्रैक्टिस करना है. आ रहा है समझ में? अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे देन यू कैन स्कोर गुड मार्क्स, अच्छे मार्क्स मिलेंगे, और आप फुल रीडर पढ़ेंगे आप, और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर स्टडी करेंगे, राइट? डेफिनेटली यू विल गेट 100 out of 100 मार्क्स. मेजोरिटी ऑफ माई स्टूडेंट गॉट 100 out of 100 मार्क्स इन लास्ट ईयर ऑल्सो, बिफोर लास्ट ईयर विजडम से, और अपार्ट फ्रॉम, यस, तो आपको मिलेंगे मार्क्स, राइट? सी लीव दिस. सी स्टूडेंट, सॉल्व द इक्वेशंस बाय फॉर्मूला मेथड. कंपलसरी 2 marks के लिए क्वेश्चन रहेगा. दिस इज अवर इक्वेशन एक्स स्क्वायर माइनस फोर एक्स प्लस टू इज इक्वल टू जीरो. कंपेयर दिस इक्वेशन विथ स्टैंडर्ड फॉर्म, ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इज इक्वल टू जीरो. What is A here, student? A is 2. Next, B is minus 4. And what is C? 2. Here, A is 1. Next, B is minus 4. And C is what? 2.
put these values in the formula. Put these values in the formula. Minus is minus only. What is b? Minus 4. What is b? Minus 4 is square. Minus 4 into what is a? 1. And what is c? 2. Next, divided by 2 into 1. Now solve this. If you solve this, what will you get? See, student, hota kya hai ye question mein? Majority of the student, they do mistake. कहां पर मिस्टेक करते हैं? माइनस बी लिखने की जगह आप लोग लिख देते हैं माइनस बी स्क्वायर. आप फॉर्मूला, मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट दे राइट फॉर्मूला लाइक दैट. ऐसे लिखते हैं वो लोग फॉर्मूला. ये वाला पार्ट रॉन्ग है. इफ यू राइट स्क्वायर देन यूर फॉर्मूला विल बी रॉन्ग, राइट? तो आपका करेक्ट फॉर्मूला क्या है? आपको ये टू लिखना नहीं है स्टूडेंट, राइट? इफ यू राइट दैट टू देन यूर फॉर्मूला विल रॉन्ग, राइट? देन सी हियर व्हाट वी हैव टू डू. Put all those values in place of b, minus 4, b plus minus 4, 4 into what is a? 1. And what is c? Do simplify these. Minus 4 is square, 16, minus 4, 1's are 4, 4 2's are 8. Subtract this, you will get 8. Now make the factors of it, where this 4 will go outside. Then take common. What is common between these two? 2 is common. 2, 2 will get cancelled. Then finally you will get 2 roots. 1 root is what? 2 plus root 2. Another root is what? 2 minus रूट टू. सी ईयर स्टूडेंट, ये क्वेश्चन में मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट क्या करते हैं जरा देखो. स्टूडेंट क्या करते हैं, ये टू वन जा ये टू टू जा बोलकर डिवाइड कर देते हैं. इफ यू डिवाइड लाइक दैट डेफिनेटली यू आर डूइंग मिस्टेक. ऐसे आपको करना नहीं है स्टूडेंट, राइट? ये और ये कभी डिवाइड नहीं होता. डिविजन कब होता? इफ दिस न्यू इफ इट इज इन द फॉर्म ऑफ मल्टीप्लीकेशन. अगर ये दोनों मल्टीप्लीकेशन में है तो आप टू और फोर को डिवाइड करेंगे, राइट? बट मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट दे डू मिस्टेक इन दिस स्टेप. ऐसे डिवाइड करते हैं जो टोटली रॉन्ग है. आपको डिवाइड करना नहीं है, राइट? नेक्स्ट सी हियर स्टूडेंट, आफ्टर दिस फॉर्मूला मेथड नेक्स्ट इज व्हाट? सी वन मोर क्वेश्चन फ्रॉम व्हाट नेचर ऑफ द रूट और डिस्क्रिमिनेंट ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन. और एक आपको क्वेश्चन मिलता, राइट? नेचर ऑफ द रूट और डिस्क्रिमिनेंट ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन. सी दिस व्हाट इट हैज गिवन. फाइंड द वैल्यू ऑफ के फॉर विच द क्वाड्रेटिक इक्वेशन हैव इक्वल रूट्स. सी हियर कंडीशंस है ना नेचर ऑफ द रूट के लिए. फर्स्ट वाली कंडीशन क्या है नेचर ऑफ द रूट के लिए? फर्स्ट वाली कंडीशन है इफ बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी ग्रेटर देन जीरो. सेकेंड वाली कंडीशन है इफ बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी लेस देन जीरो. और थर्ड वाली कंडीशन है इफ बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी इज इक्वल टू जीरो. थ्री कंडीशन है, राइट? आपको अच्छे से याद रखना है, कंपल्सरी ये क्वेश्चन आता, राइट? नेचर ऑफ द रूट पर यू हैव टू रिमेम्बर दिस थ्री कंडीशंस. थ्री कंडीशंस आपको याद रखना है, राइट? एंड यू हैव टू सॉल्व दिस. अभी कौन सी कंडीशन हमें फॉलो करना है? रूट्स क्या है बोल रहा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन के इक्वल है बोल रहा, तो इक्वल रूट्स वाली कंडीशन लेना है. क्या है इक्वल रूट वाली कंडीशन? बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी इज इक्वल टू जीरो. बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी इज इक्वल टू जीरो, ये वाली कंडीशन फॉलो करना है, राइट? पुट करना है बी की प्लेस पर बी, ए की प्लेस पर ए एंड सी की प्लेस पर सी. Here you will get one identity, that is a plus b whole square, a plus b whole square, a square plus b square plus 2ab. Now multiply this, then finally you will get k value, that is k is equal to 3 and k is equal to minus 3 by 4. Next, after this student, next, here also find the value of k, only we have done. Next, come to construction part. Next, hai aapko construction part. Already I said, are you getting this one? See student, हमारे introduction part में मैं आप लोगों को बोला construction part में से total ये year 9 marks के लिए question पूछा, right? एक question रहेगा 4 marks के लिए और एक question रहेगा 3 marks के लिए. Yes, see here student, एक question आपको रहेगा 4 marks के लिए और एक question रहेगा 3 marks के लिए और एक question रहेगा 2 marks के लिए, right? तो अभी जो क्वेश्चन है आपके बोर्ड पर ये है 3 मार्क्स वाला क्वेश्चन, राइट? वी हैव टू ड्रॉ द टेंजेंट फ्रॉम एक्सटर्नल पॉइंट टू द सर्कल. यू नोस हाउ टू ड्रॉ द टेंजेंट फ्रॉम एक्सटर्नल पॉइंट टू द सर्कल. आपको इधर एक रेडियस देता और डिस्टेंस बिटवीन सेंटर टू द आउटसाइड पॉइंट. क्या दिया ये क्वेश्चन में रेडियस? रेडियस दिया 3 और एक पॉइंट है 8 सेंटीमीटर अवे फ्रॉम इट सेंटर. तो आपको क्या करना है, पहले एक सर्कल ड्रॉ करना है कितने सेंटीमीटर के लिए? 3 सेंटीमीटर के लिए. आफ्टर दैट यू हैव टू टेक वन पॉइंट. That point is what? 8 centimeter at a distance of 8 centimeter from its center, right? एक point लेना है P, center से कितना away रहना होने? 8 centimeter away रहना, right? After that you have to join OP, OP join करना है और आपको OP का एक bisector लेना है.
यू नो द रूल टू ड्रॉ बाइसेक्टर, व्हाट इज दैट रूल, क्या है रूल? ओपी वाला मोर देन हाफ लेना, इधर एक आर्क लो, डाउन साइड एक आर्क लो, पीपर कंपासेस रखना है, आर्क को क्रॉस करना है, देन यू विल गेट वन बाइसेक्टर लाइन, आपको बाइसेक्टर मिले ये पॉइंट पर, राइट? आपको क्या करना है, इसको सेंटर कंसिडर करना है, एंड अप टू ओ यू हैव टू टेक रेडियस एंड ड्रॉ वन सर्कल, दिस इज सर्कल सी वन एंड दिस इज सर्कल सी टू, कहाँ पर इंटरसेक्ट हो रहे हैं, ए और बी पर, तो आपको ज्वाइन करना है पी से ए और पी से बी, आफ्टर दैट यू हैव टू ज्वाइन दिस ओ ए एज वेल एज ओ बी, आर यू गेटिंग दिस वन, हु आर टेंजेंट्स हियर, द टेंजेंट्स आर वॉट, पी ए एंड पी बी आर द टेंजेंट्स, क्या है हमारे टेंजेंट्स, पी ए और पी बी, अंडरस्टूड, आर यू गेटिंग दिस वन? नेक्स्ट सी स्टूडेंट, यहाँ पर आपको रहेंगे क्वेश्चंस, क्वेश्चंस है आप लोग करना है, रेडियस गिवन है और आपको डिस्टेंस बिटवीन सेंटर टू द आउटसाइड पॉइंट भी गिवन है, प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस है, आप लोग करो, यू हैव टू डू दिस स्टूडेंट, राइट? नेक्स्ट आफ्टर दैट अगेन वन मोर क्वेश्चन बिलोंग टू कंस्ट्रक्शन ओनली, नेक्स्ट दिस इज ऑल्सो फ्रॉम कंस्ट्रक्शन पार्ट ओनली, दिस इज ऑल्सो कंस्ट्रक्शन पार्ट क्वेश्चन, सी नेक्स्ट कम टू ट्राइंगल, ट्राइंगल ड्रॉ करना है, राइट? फोर मार्क्स के लिए क्वेश्चन रहेगा स्टूडेंट, फोर मार्क्स के लिए क्वेश्चन रहेगा, राइट? देखो ट्राइंगल ड्रॉ करने के लिए क्वेश्चन उन्हें टू मेथड्स पर पूछ रहा, फर्स्ट वाला मेथड थ्री साइड्स गिवन है, या तो थ्री साइड्स गिवन रहता, राइट? थ्री साइड्स गिवन रहते, नेक्स्ट सेकेंड वन, सेकेंड वन क्या पूछ रहा उन्हें, राइट? टू साइड्स देता, राइट, एंड वन एंगल, आर यू गेटिंग दिस वन? एंड थर्ड पार्ट, थर्ड वाला पार्ट, थर्ड वाले पार्ट में क्या पूछ रहा हूं, वन साइड, वन साइड एंड टू एंगल्स, एक साइड देता और कितने एंगल्स देता, टू एंगल्स, राइट? तो ये थ्री पार्ट्स हैं टोटल, थ्री पार्ट में से एक कंपलसरी पूछता फोर मार्क्स के लिए, या तो थ्री साइड देता, सपोज थ्री साइड्स नहीं दिया तो टू साइड और वन एंगल देता, नेक्स्ट या वन साइड और टू एंगल्स, आर यू गेटिंग दिस वन? तो आपको ड्रॉ करना है, राइट? कंस्ट्रक्शन आपको अच्छे से पढ़ना है, आराम से इसमें मार्क्स स्कोर होते हैं स्टूडेंट, नेक्स्ट सी हियर, आफ्टर दैट नेक्स्ट अगेन कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन ओनली, सी हियर नेक्स्ट सम्स फ्रॉम व्हाट, एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, आपको बोला स्टूडेंट कंपलसरी एक क्वेश्चन आता फोर मार्क के लिए, एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री में से एक सम रहेगा कितने मार्क्स के लिए, फोर मार्क्स के लिए, आर यू गेटिंग दिस वन? फोर मार्क्स के लिए आपको सम रहेगा एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, क्या बोल रहा, इसमें आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना है, एंगल ऑफ एलिवेशन, एंगल ऑफ एलिवेशन, राइट, और एक आएगा एंगल ऑफ डिप्रेशन, राइट, एक रहेगा एंगल ऑफ एलिवेशन और एक के लिए रहेगा एंगल ऑफ डिप्रेशन, एलिवेशन कब फॉर्म होता, इफ द ऑब्जर्वर रेज हिज हैंड हेड टू लुक एट द ऑब्जेक्ट देन एंगल ऑफ एलिवेशन विल फॉर्म, इफ द ऑब्जर्वर डॉन हिज हेड टू लुक एट द ऑब्जेक्ट देन एंगल ऑफ डिप्रेशन विल फॉर्म, राइट? तो या तो क्वेश्चन आपको एलिवेशन पे आएगा या नहीं तो क्वेश्चन आपको डिप्रेशन पर आएगा, राइट? तो अब हमारा गिवन क्वेश्चन क्या है, ए 1.5 मीटर टॉल बॉय इज स्टैंडिंग सम डिस्टेंस फ्रॉम ए 30 मीटर टॉल बिल्डिंग, द एंगल ऑफ एलिवेशन फ्रॉम हिज आईज टू द टॉप ऑफ द बिल्डिंग increases from 30 degree to 60 degree as he walk towards the building, find the distance he walk towards the building, right? तो ये आपको solve करना है, right? ये question है आपको elevation के ऊपर, right? Boy क्या कर रहा, ground पर है और उन्हें building के top को देख रहा, definitely कौन सा angle form होएगा, elevation, elevation वाला question है, then you have to do this by yourself, see next, after that again elevation, depression, again see one more question, belong to elevation only, see here what it has asked in this question, from a point on the ground the angle of elevation of the bottom and the top of the transmission tower fixed at the top of a 20 meter high building next are 45 degree and 60 degree respectively, find the height of the tower, tower ka height aapko kya karna hai, find karna hai, dekho aisa building hai 20 meter wala, building hai 20 meter wala, right, 20 meter wala building hai, दिस इज ग्राउंड, ये ग्राउंड पर पॉइंट है, ये पॉइंट से टावर के फुट को देख रहे हैं, सपोज टावर इज फ्रॉम हियर टू हियर, अंडरस्टूड, फिर यही पॉइंट से टावर के टॉप को देख रहे हैं, टावर के फुट को देखे तो एलिवेशन दिया 45,
एलिवेशन कितना दिया 45, और टावर के टॉप को देख रहे हैं तो एलिवेशन दिया कितना 60, अंडरस्टूड। एंड इट हैज गिवन द हाइट ऑफ द बिल्डिंग इज 20 मीटर। फाइनली व्हाट इट हैज आस्क, फाइंड द हाइट ऑफ द टावर। किसका हाइट फाइंड करना है? टावर का हाइट फाइंड करना है। लाइक दैट टाइप डायग्राम यू विल गेट। फर्स्ट व्हाट वी हैव टू डू इन दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन, इन दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन व्हाट वी हैव टू डू, फर्स्ट वी शुड सेलेक्ट द स्मॉलेस्ट राइट एंगल ट्राइंगल। आपको सिलेक्ट करना है छोटा वाला राइट एंगल ट्राइंगल, और मेजोरिटी ऑफ द क्वेश्चन यू हैव टू अप्लाई द ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोस टैन, बिकॉज मेजोरिटी ऑफ द क्वेश्चन आपको रहेंगे परपेंडिकुलर और बेस पर। समझ में आ रहा है? तो हर क्वेश्चन में आपको आपको या तो टैन अप्लाई करना रहेगा, इन इन फ्यू क्वेश्चंस यू हैव टू अप्लाई अनदर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोस लाइक दैट साइन, कॉस और कोसेक। आर यू गेटिंग दिस वन? बट इन 99% क्वेश्चन यू हैव टू अप्लाई ओनली व्हाट, टैन, टैन थीटा। इफ यू अप्लाई टैन थीटा देन यू विल गेट। नेक्स्ट आफ्टर दैट, इसके बाद देखो ये भी एप्लीकेशन वाला ही है, एप्लीकेशन वाला ही है। नेक्स्ट कम टू ऑगिव, आपको बताया था हमें स्टैटिस्टिक्स चैप्टर में, राइट? टू क्वेश्चन, वन इज फ्रॉम मीन, मीडियन एंड मोड, एंड वन मोर फ्रॉम व्हाट, ऑगिव। या तो लेस देन टाइप वाला ऑगिव पूछता, या नहीं तो मोर देन टाइप वाला ऑगिव पूछता। डिफरेंस क्या है लेस देन और मोर देन के लिए, राइट? सी, लेस देन के लिए और मोर देन के लिए डिफरेंस क्या है? लेस देन टाइप ऑगिव में हम एक्स एक्सिस पर लेते हैं अपर लिमिट्स, और वाई एक्सिस पर लेते हैं हम क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसीज। तो हमारे को क्वेश्चन कौन से ऑगिव ड्रॉ करने के लिए पूछा? द फॉलोइंग टेबल गिव्स द प्रोडक्शन ऑफ यील्ड पर हेक्टर ऑफ वीट ऑफ 100 फॉर्म्स ऑफ ए विलेज, ड्रॉ मोर देन टाइप ऑगिव। वी हैव टू ड्रॉ मोर देन टाइप ऑगिव, राइट? टू ड्रॉ मोर देन टाइप ऑगिव व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू टेक व्हाट, लोअर लिमिट्स। कौन से लिमिट्स लेना है, कौन से लिमिट्स लेना है? मोर देन के लिए लोअर लिमिट्स लेना है, और लेस देन के लिए हमें लेना है अपर लिमिट्स। इधर पर ले लिया इन्हें अपर लिमिट्स। सी दिस इज लिटिल बिट रॉन्ग, दिस नेक्स्ट वाला एक्सप्लेन करेंगे, राइट? दिस वन, सी हियर, नेक्स्ट ग्राफ इज फॉर व्हाट, लेस देन टाइप ऑगिव। कंस्ट्रक्ट ऑगिव फॉर द डिस्ट्रीब्यूशन। देखो लेस देन टाइप ऑगिव के लिए आपको क्या करना है, लेस देन टाइप ऑगिव के लिए आपको करना है लेना है लेस देन टाइप ऑगिव के लिए अपर लिमिट्स। हु आर अपर लिमिट्स? दिज आर अपर लिमिट्स, दिज आर अपर लिमिट्स, 3, 6, 9, 12, 15, दिज ऑल आर अपर लिमिट्स। नेक्स्ट, विद द हेल्प ऑफ दिस एफ यू हैव टू फाइंड सी एफ, और टू फाइंड सी एफ एड ऑल द फ्रीक्वेंसीज फ्रॉम टॉप टू बॉटम। एड कर लेते जाना है, राइट? फर्स्ट फ्रीक्वेंसी में एड करना है 0, देन यू विल गेट 9। इफ यू एड 9 and 3 यू विल गेट 12। इफ यू एड अगेन 12 + 5 दैट इज 17। इफ यू एड अगेन 17 + 3 यू विल गेट 10। इफ यू एड अगेन 20 + 1 That is 21, right? These all are what? Cumulative frequencies. ये cumulative frequencies आपको लेना है y-axis पर। कौन सी axis पर लेना है? y-axis पर CF, और x-axis पर आपको लेना है upper limits. Locate the given points. See here, 3 to 9 will come here. Next 6 to 12. Next is what? 9 to 17. Next is what? 12 to 20. Next, finally, 15 to 21, and join this with the help of pencil. Are you getting this one? Here, you don't have to use scale, student. You have to join these points by your free hand only. Are you getting this one? Next, after that, see here, question belong to mean. Mean wala puchega, ya median wala puchega, ya mode wala puchega, right? So, abhi question hai mean. Mean ke liye aapko first मेमोराइज करना है मीन फॉर्मूला। व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर मीन? व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर मीन? एक्स बार इज इक्वल टू सिग्मा एफ एक्स डिवाइडेड बाय सिग्मा एफ। नाउ सी हियर, सी इट हैज गिवन क्लास इंटरवल्स, इट हैज गिवन फ्रीक्वेंसीज। टू फाइंड मीन व्हाट वी नीड एक्स, यू हैव टू फाइंड दिस एक्स कॉलम। एक्स वाला कॉलम फाइंड करना है। एक्स होता मिड पॉइंट। किसका मिड पॉइंट होता? क्लास इंटरवल का। तो क्लास इंटरवल 10 से 25 का मिड पॉइंट होता 17.5, 25 टू 40 32.5, लाइक दैट वी हैव टेकन ऑल द मिड पॉइंट्स एंड मल्टीप्लाई एफ टू एक्स, यू विल गेट एफ एक्स। इफ यू एड ऑल दिस एफ एक्स देन यू विल गेट सिग्मा एफ एक्स। इफ यू एड ऑल द फ्रीक्वेंसी यू विल गेट 30। डिवाइड दिस टू, इफ यू डिवाइड दिस टू देन यू विल गेट मीन। हाउ मच यू विल गेट मीन? मीन यू विल गेट 62. Next, see here, after this, what we have to do? Next,
अगेन वन मोर सम इज फ्रॉम मीडियन, मीडियन वाला, मीडियन वाले में क्या करना है, फर्स्ट यू शुड राइट द फॉर्मूला करेक्ट. व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर मीडियन? द फॉर्मूला फॉर मीडियन इज व्हाट? मीडियन इज इक्वल टू L plus bracket n by 2 minus CF divided by F into H. L is stand for lower limit, F is stand for frequency, H is stand for class size, and CF is stand for cumulative frequency, and N is stand for what? Sum of all the frequencies. तो अभी हमें क्या करना है, आपको क्लास इंटरवल गिवन है और फ्रीक्वेंसीज गिवन है. फर्स्ट आपको फाइंड करना है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी वाला कॉलम. अभी हम फाइंड करें प्रीवियस लेस देन टाइप ऑगिव में कैसे आपको CF फाइंड करना है. तो आपको सी एफ कैसे फाइंड करना है, एड ऑल द फ्रीक्वेंसीज फ्रॉम टॉप टू बॉटम लाइक दैट. 2 + 0, 2 + 0 दैट इज 2, 2 + 0, 2 + 0 दैट इज 2, 6 + 2 दैट इज 8, 8 + 10 दैट इज 18, 18 + 12 30, 30 + 2 32, 32 + 5 दैट इज 37, 37 + 3 दैट इज 40. तो आपको मिल जाते ऑल क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसीज. तो देखो जब भी आपको मीडियन फाइंड करना है, फर्स्ट यू हैव टू डू एन बाई टू. आपको करना है एन बाई टू, n by 2 आपको मिलेगा 20. 20 आपको चेक करना है कौन सी cumulative frequency में आता. जो भी cumulative frequency में 20 आता, that will be your median class. कौन से cumulative frequency में 20 आता, right student? 20 will come in this class. ये आपको बोलते median class. This is your median class. क्या होता है ये आपका median class. तो अभी इसमें से आपको select करना है frequency कितना है आपका 12. Frequency is 12. Frequency is 12. And how much lower limit? 60. Lower limit is what? 60. And what is the size of this class? The size of this class is what? 20. The size of this class is what? 20. And you have to take cumulative frequency. Cumulative frequency. What is cumulative frequency? Cumulative frequency preceding the median class. Jo bhi aapka median class aa raha, cumulative frequency uska preceding wala lena hai, pehle wala. So cumulative frequency ho jata aapka 18. Put all the things in the formula. L is 60, n by 2 20, CF 18 and F 12 into 20. Now do the subtraction. Finally, you will get the answer 63.33. Next, see here after this. Median ho gaya mode. Dekho student, abhi last jo aapka pre-board hua. Pre-board mein aap mode wala question na pucha tha. Mode wale ke saath mean wala question tha, right? Mode ke liye aapko formula hai L plus F1 minus F0 divided by 2 F1 minus F0 minus F2 into H. तो देखो अभी क्या करना है, ये सब चीजें मिलते हैं. L मिलता, F1 मिलता, F0 मिलता, कैसे मिलता, राइट? F1 स्टैंड फॉर व्हाट? फ्रीक्वेंसी ऑफ मॉडल क्लास. जो भी आपके गिवन डेटा में हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी रहता वो आपका रहता F1. हु इज हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी हियर? हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी इज 23 एंड F0 फ्रीक्वेंसी प्रेसिडिंग टू द मॉडल क्लास. उससे पहले वाला F0 होता और उसके बाद वाला होता F2, राइट? जो भी हमारा मॉडल क्लास है उसका हमें लोअर लिमिट लेना है 35, दैट इज लोअर लिमिट 35. एंड हाउ मच क्लास साइज हियर? क्लास साइज इज व्हाट? 10. पुट ऑल द थिंग्स इन द फॉर्मूला, सिंपलीफाई दिस, फाइनली यू विल गेट द रिजल्ट. हाउ मच यू विल गेट रिजल्ट? मोड इज इक्वल टू 36.81. आर यू गेटिंग दिस वन? नेक्स्ट आफ्टर दिस स्टूडेंट, आफ्टर मोड, नेक्स्ट व्हाट वी हैव टू डू, सी स्टूडेंट, नेक्स्ट डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स. डिस्टेंस फॉर्मूले वाला क्वेश्चन है, राइट स्टूडेंट? डिस्टेंस फॉर्मूला ये ईयर भी पूछा था 2 मार्क्स के लिए प्री बोर्ड में और प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में भी पूछा था एग्जाम में, राइट? तो डिस्टेंस फॉर्मूले के लिए कंपलसरी सम रहेगा स्टूडेंट, यू हैव टू प्रैक्टिस इट वेल. सी ईयर, हियर इट हैज गिवन 2 पॉइंट्स ए एंड बी. वी हैव टू फाइंड इट्स डिस्टेंस. ए एंड बी वाला डिस्टेंस फाइंड करना है. कैसे फाइंड करना है ए एंड बी वाला डिस्टेंस? सी हियर, ए वाले कोऑर्डिनेट हमें लेना है एक्स वन वाई वन. एक्स वन इज 8, वाई वन इज -3. एंड बी वाले कोऑर्डिनेट लेना है हमें x2 एंड y2, x2 0, y2 9. पुट दिस थिंग्स इन द फॉर्मूला. व्हाट इज डिस्टेंस फॉर्मूला? d इज इक्वल टू x2 माइनस x1 होल स्क्वायर प्लस y2 माइनस y1 होल स्क्वायर. व्हाट इज x2 0 माइनस व्हाट इज x1 8 एंड व्हाट इज y2 9 माइनस व्हाट इज y1 -3. सिंपलीफाई दिस, 0 माइनस 8 दैट इज -8, 9 माइनस इनटू माइनस प्लस 3. ऐड दिस एंड सिंपलीफाई दिस, यू विल गेट रिजल्ट इज हाउ मच? स्क्वायर रूट 208. 208 को स्क्वायर नंबर नहीं है, इसके हमें फैक्टर्स बनाना है और वी विल गेट टू फैक्टर्स. आउट ऑफ दोस टू फैक्टर वन शुड बी ए स्क्वायर नंबर. हु इज स्क्वायर नंबर? 16. 16 विल गो आउटसाइड द स्क्वायर रूट एंड इट विल बिकम व्हाट? 4. दैट इज 4 स्क्वायर रूट 13 यूनिट्स. अंडरस्टूड? तो आपको इधर प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन है डिस्टेंस फॉर्मूले के स्टूडेंट, कंपलसरी प्रैक्टिस करना है आप लोगों को ये क्वेश्चन, राइट? इफ यू प्रैक्टिस इट वेल देन यू विल गेट इजिली 2 मार्क्स. आर यू गेटिंग दिस वन?
डेफिनेटली आपको 2 मार्क्स मिलेंगे डिस्टेंस फॉर्मूले से. अंडरस्टूड स्टूडेंट? सी नेक्स्ट. सी आफ्टर डिस्टेंस फॉर्मूला नेक्स्ट इज, नेक्स्ट क्वेश्चन बिलोंग टू एरिया ऑफ ट्राइंगल. 3 मार्क्स के लिए पूछता है स्टूडेंट, कंपल्सरी एरिया ऑफ ट्राइंगल आएगा 3 मार्क्स के लिए, राइट. एरिया ऑफ ट्राइंगल तो पूछेगा, यानी तो एरिया ऑफ ट्राइंगल में से पॉइंट्स कोलिनियर है, के का वैल्यू फाइंड करने के लिए पूछेगा, राइट. तो एरिया ऑफ ट्राइंगल के लिए 3 पॉइंट्स गिवन है, ए बी एंड सी. व्हाट इज द फॉर्मूला टू फाइंड एरिया ऑफ ट्राइंगल? 1/2 इंटू ब्रैकेट एक्स वन इंटू ब्रैकेट वाई टू माइनस वाई थ्री प्लस एक्स टू इंटू ब्रैकेट वाई थ्री माइनस वाई वन प्लस एक्स थ्री ब्रैकेट वाई वन माइनस वाई टू. हु इज एक्स वन वाई वन, हु इज एक्स टू वाई टू? सी दिस इज एक्स वन वाई वन, दिस इज एक्स वन वाई वन, दिस इज एक्स टू वाई टू एंड दिस इज एक्स थ्री वाई थ्री. पुट द थिंग्स इन द फॉर्मूला. मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट दे डू मिस्टेक इन दिस लाइन. ये लाइन में मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट मिस्टेक करते हैं टू मल्टीप्लाई द साइन. साइन मल्टीप्लाई करने के लिए डेफिनेटली मिस्टेक होती, तो आप मिस्टेक नहीं करना है. देखो अभी क्या करना है आपको, सही से वैल्यूज लिखना है, राइट. हाउ मच इज द एक्स वन? फोर. वाई टू इज माइनस टू. वाई थ्री इज वाट? जीरो. वट इज एक्स टू? थ्री. वट इज वाई थ्री? जीरो. वाई वन इज, वट इज वाई वन? वाई वन इज सिक्स. दिस इज माइनस सिक्स, नॉट प्लस सिक्स, दिस इज माइनस सिक्स. नेक्स्ट दिस इज वाई वन इज माइनस सिक्स. y1 is 6 only, 6 and y2 is what? Plus 2. Now simplify this, finally you will get the answer is how much? Minus 3. Next student, after this see here the question belong to what? Arithmetic progression. To 2 marks ke liye 2 questions aate, right. Ek to aata term find karne ke liye aur ek aata uska sum find karne ke liye, right. To kya bol raha question mein? Find the sum of first 20 terms of the अर्थमेटिक सीरीज. अंडरस्टूड? एक सीरीज गिवन है, उसके 20 टर्म्स का हमें क्या फाइंड करना है? सम. आर यू गेटिंग दिस वन? तो सम फाइंड करने के लिए हमारे पास फॉर्मूला है Sn is equal to n by 2 into bracket 2a plus n minus 1 into d. तो फॉर्मूले में वैल्यूज पुट करना है. व्हाट इज n? 20. 20 by 2. नेक्स्ट व्हाट इज a? a स्टैंड फॉर फर्स्ट टर्म. a हमारा क्या है? फर्स्ट टर्म है, राइट. a हमारा क्या है? What is A? A is our first term. This is first term is 4. And how to find common difference? To do common difference, we have to do A2 minus A1. Understood? 7 minus 4, that is 3. Sum we have to do for how many terms? 20 terms. Now N is 20. Now put the things in the formula. Sn is equal to N by 2 into 2A plus N minus 1 into D. What is N here? N is 20. 20 by 2. 2 into what is A? 4. 20 minus 1, 19. That is 3. If you simplify this, finally you will get answer how much? 650. अब ये वाले क्वेश्चन में क्या होता जरा देखो. Most of the student they do mistake. कहां पर mistake करते हैं जिससे आपको 100 out of 100 नहीं मिलते, right? Mistake होती कहां स्टूडेंट से? Mistake करते हैं कहां? देखो ये वाले लाइन में, right? बच्चे क्या करते हैं most of the student? In this line or in this line? They divide this 2 and 8. Is it correct, student? This is totally wrong. अगर आप इन दोनों को डिवाइड करेंगे कंपलसरी ये क्या हो जाएगा? रॉन्ग हो जाएगा. ब्रैकेट वाला और ब्रैकेट के आउटसाइड वाले को हम कभी डिवाइड नहीं कर सकते. अगर आप इसको डिवाइड करें देन यू आर डूइंग मिस्टेक. मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट दे डू मिस्टेक इन दिस स्टेप. कंपलसरी स्टूडेंट इस मिस्टेक करते हैं ये वाले स्टेप में. तो आपको डिवाइड करना नहीं है, ये वाला कभी डिवाइड नहीं होता. फर्स्ट यू शुड एड दिस. फर्स्ट आपको करना है एड. आपको एड करना है 20/2 एंड 8 प्लस 57 दैट इज 65. उसके बाद आपको मल्टीप्लाई करना है 10 टू 1 जा 2 10 जा देन 10 इनटू 65 देन योर रिजल्ट विल बी हाउ मच? 650. अंडरस्टूड? आपको ऐड करना है, राइट. आपको डिवाइड करना नहीं है. ऐसे अगर आप डिवाइड करेंगे दिस स्टेप विल बी टोटली रॉन्ग. इफ द स्टेप विल बी टोटली रॉन्ग मींस यू विल लूज योर मार्क्स. सी हियर स्टूडेंट, प्रैक्टिस के लिए आपको 4-5 सम्स हैं. आप प्रैक्टिस कीजिए. ये टाइप का क्वेश्चन कंपलसरी आ रहा है एग्जाम में सम के ऊपर, राइट. सम ऑफ द 20 टर्म्स, सम ऑफ द 12 टर्म्स, सम ऑफ द 15 टर्म्स ऑफ अर्थमेटिक सीरीज पूछ रहा हूं उन्हें. तो आप लोगों को प्रैक्टिस के लिए भी क्वेश्चन है, तो आप प्रैक्टिस कर सकते हैं. कैप्चर दिस क्वेश्चंस. हर टाइप के क्वेश्चंस आप लोगों को दे रहा हूं मैं, राइट. एक क्वेश्चन जब एक्सप्लेन हो रहा तो उससे रिलेटेड सम्स भी है, राइट. तो आप लोगों को ये मीन्स कैप्चर करना है और ये सम्स के लिए प्रैक्टिस भी करना है, राइट स्टूडेंट. नेक्स्ट आफ्टर दिस नेक्स्ट कम टू वन मोर क्वेश्चन बिलोंग टू अर्थमेटिक प्रोग्रेशन. इन दिस सम वी हैव टू फाइंड द टर्म्स.
यू हैव टू फाइंड इन द टर्म्स टर्म्स ऑफ द एपी. या तो 10th वाला टर्म फाइंड करना है, या तो 20 वाला टर्म फाइंड करना है, या तो 15 वाला टर्म फाइंड करना है. जस्ट हमें एपी वाला एक टर्म फाइंड करना है. लाइक दैट वन एग्जाम्पल ईयर, फाइंड द 10th टर्म ऑफ एपी. ये एपी का कौन सा टर्म फाइंड करना है, 10th वाला टर्म हमें क्या करना है, फाइंड करना है. और टू फाइंड 10th टर्म ऑफ एपी, टू फाइंड 10th टर्म ऑफ एपी, सी व्हाट इज ए हियर, ए इज 2. वेट फॉर ए मिनट. सी 8th वाला टर्म हमें, सॉरी 10th वाला टर्म फाइंड करना है. जनरली हम क्या लिखते हैं 10th वाले टर्म को, ए टेन इज इक्वल टू ए प्लस 90 वी राइट. टू फाइंड 10th वन टर्म, we have to find a and we have to find what d. a stand for first term and d stand for what, common difference. What is our first term? 2 and common difference is what, 5. Put this a and d. If you put this a and d, a is 2 and we have to find the which term of this ap, 10th term. It means n is 10, 10 minus 1 that is 9, and how much d, 5. देखो स्टूडेंट, ये भी स्टेप में मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट मिस्टेक करते हैं. तो क्या मिस्टेक करते हैं स्टूडेंट, फर्स्ट दे ऐड दिस टू. ये वाले स्टेप में मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट मिस्टेक करते हैं, राइट. वो लोग क्या करते हैं, 2 plus 11, 2 plus 9, 11. 11 into 5, they write 55. Is it right, student? If you write like that, this step is totally wrong, student, right? ये step totally wrong है. आपको क्या करना है, आपको ऐड करना नहीं है, फर्स्ट आपको मल्टीप्लाई करना है. क्या करना है, मल्टीप्लाई. फर्स्ट यू हैव टू मल्टीप्लाई 9 एंड 5. If you multiply 9 and 5, how much is the multiplication? 45. If you add 45 plus 2, then how much you will get the 10th term of AP? The 10th term of AP is what? 47. Are you getting this one? So compulsory question hai student. Sum ke upar aur term find karne ke upar in 2 marks section. 2 marks wale section mein compulsory question hai. Aapko achche se padhna hai, right? Next, few examples I have given here. See, 10 examples are here. Do this well, right? Then you can easily get 2 marks from this part. Next, after that, next come to question belong to speed, distance and time. Speed, distance or time wala question. Aap logon ko bola tha quadratic equation mein compulsory ek sum puchega speed, distance and time par, right? To wahi wala sum hai. Kya bol raha hai, a motorboat whose speed is 15 km in still water goes 30 km downstream and comes back in a total of 4 hours 30 minutes. Determine the speed of the stream. See student, what we have to do student, देखो अभी आपको एक काम करना है. जब भी स्पीड डिस्टेंस और टाइम वाला क्वेश्चन पूछता, टू थिंग्स यू हैव टू रिमेम्बर. एक स्पीड हमें कंसिडर करना है, एक स्पीड गिवन रहता. टोटली हमारे पास हो जाएंगे 2 स्पीड और एक डिस्टेंस गिवन रहता. 2 स्पीड विथ डिस्टेंस, you have to find 2 different times. See, this is the sum belong to speed, distance and time, right? तो हमें क्या करना है, स्पीड कंसिडर करना है. एक स्पीड कंसिडर करो, नेक्स्ट स्पीड ऑटोमेटिक मिलता. क्वेश्चन में क्या बोल रहा, फाइंड द स्पीड ऑफ स्ट्रीम. हम कंसिडर करें x. तो जब मोटर बोट डाउन स्ट्रीम जाता, जरूरी है उसका स्पीड इंक्रीज हो जाता, दैट इज 15 प्लस x. जब अप स्ट्रीम आता उसका स्पीड रिड्यूस हो जाता, दैट इज 15 माइनस x. उसके बाद देखो, जब डाउन स्ट्रीम जा रहा तो उन्हें कुछ टाइम लेता, फिर अप स्ट्रीम आ रहा तो कुछ टाइम लेता. दोनों टाइम में डिफरेंस है, कितना डिफरेंस है, टोटल है, टोटल दोनों टाइम का टोटल दिया, डाउन स्ट्रीम वाला और अप स्ट्रीम वाला. मोटरबोट जब डाउन स्ट्रीम जा रहा तो एक टाइम रहेगा, और अप स्ट्रीम आ रहा तो एक टाइम रहेगा. दोनों टाइम का टोटल दिया, कितना दिया, 4 hours 30 minutes. 4 hours 30 minutes को अगर आप आवर्स में कन्वर्ट करेंगे तो हो जाता है वो 4 of 1/2. यू विल गेट वन मिक्सड फ्रैक्शन इफ यू डू द क्रॉस मल्टीप्लीकेशन ईयर. 4 to 8, 8 plus 1, 9/2. Then after that, do the cross multiplication. Now what will happen? 30 into 15 plus x, 30 into 15 minus x, simplify this. Finally, you will get, what will you get? Finally, you will get x square is equal to 225 minus 200. X square is equal to 25. Then x is how much, student? 5.
ये आपको कंपलसरी वन क्वेश्चन रहेगा स्पीड डिस्टेंस और टाइम में से, ये भी है सेम स्पीड डिस्टेंस और टाइम वाला ही, राइट। नेक्स्ट आफ्टर दैट नेक्स्ट वन मोर सम फ्रॉम व्हाट सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम, राइट। ऑलरेडी हम बिगिनिंग वाले एक्सरसाइजेस में करे, सॉरी बिगिनिंग वाले स्लाइड्स में ऑलरेडी मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करा। अगर आप लोगों को सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम वाला क्वेश्चन करना है, इफ यू हैव टू डू सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम सम, यू हैव टू मेमोराइज द फॉर्मुलेज। इफ यू मेमोराइज द फॉर्मुलेज वेल, देन यू कैन इजिली डू द सम। नेक्स्ट आफ्टर दैट नेक्स्ट कम टू अगेन सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम। सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम में से आपको डू सम्स पूछ रहा है स्टूडेंट, राइट। फॉर्मूला पूछ रहा वन मार्क्स के लिए, फॉर्मूलेज आते हैं वन मार्क्स में, और टू मार्क्स के लिए एक सिंपल सम आ रहा, एंड नेक्स्ट वन मोर थ्री मार्क्स के लिए लिटिल बिट एवरेज वाला क्वेश्चन पढ़ना है आपको, राइट। आउट ऑफ दोज फोर एक्सरसाइजेस, राइट। तो फर्स्ट टर्म वाली कोन की एक्सरसाइज पर आपको ज्यादा कॉन्सेंट्रेट करना है, फर्स्ट टर्म ऑफ कोन का जो एक्सरसाइज है आपको ज्यादा कॉन्सेंट्रेट करना है, राइट। नेक्स्ट आफ्टर दैट सी स्टूडेंट अगेन क्वेश्चन, वन मोर क्वेश्चन बिलोंग टू सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम ओनली। सी हियर इन दिस क्वेश्चन व्हाट इट हैज आस्क्ड, इन दिस क्वेश्चन इट हैज आस्क्ड, इट वाइज इन द फॉर्म ऑफ कोन माउंटेड ऑन ए हेमिस्फीयर और ऑफ सेम रेडियस, द डायमीटर ऑफ द कोनिकल पोर्शन इज 6 सेंटीमीटर एंड इट्स हाइट इज 4 सेंटीमीटर, डिटरमाइन द सरफेस एरिया ऑफ द सॉलिड, टेक पाई इज इक्वल टू 3.14। सी हियर स्टूडेंट इन दैट व्हाट वी हैव टू डू, यू हैव टू टेक द फॉर्मूला फॉर दिस सॉलिड, राइट। जब भी कॉम्बिनेशन ऑफ सॉलिड के लिए क्वेश्चन आ रहा है, अगर आपको उसका एरिया फाइंड करना है तो आपको लेना है दोनों सॉलिड्स के CSA। यहाँ पर वही करें हम, CSA ऑफ कोन प्लस CSA ऑफ हेमिस्फीयर। ऑलरेडी यू नो व्हाट इज द फॉर्मूला टू फाइंड CSA ऑफ कोन, पाई आर एल, एंड फॉर्मूला फॉर हेमिस्फीयर 2πr², देन व्हाट इज कॉमन, पाई आर एल प्लस 2r। सिंप्लीफाई दिस, यू विल गेट द आंसर 103.66। नेक्स्ट आफ्टर दिस अगेन वन मोर क्वेश्चन फ्रॉम ट्रिग्नोमेट्री, एक्सरसाइज नंबर 11.4 प्रूफ करने के क्वेश्चन रहेंगे, तो कंपलसरी आपको 11.4 अच्छे से पढ़ना है, 11.4 आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना है, राइट। 11.4 आर यू गेटिंग दिस वन, वन क्वेश्चन कंपलसरी आस्क फॉर 3 मार्क्स, कितने मार्क्स के लिए पूछता, 3 मार्क्स के लिए। नेक्स्ट आफ्टर दैट सी ईयर स्टूडेंट लाइक दैट वन मोर ट्रिग्नोमेट्री क्वेश्चन, दिस इज ऑल्सो फॉर 3 मार्क्स, पूछता ये टाइप के आपको स्टडी करना है। नाउ कम टू नेचर ऑफ द रूट, ऑलरेडी स्टडी करें नेचर ऑफ द रूट के बारे में, 3 conditions आप लोगों को मैं एक्सप्लेन करा, b² - 4ac > 0, b² - 4ac < 0, b² - 4ac = 0। अगर b² - 4ac > 0 है, रूट्स रहते हैं रियल एंड डिस्टिंक्ट, लेस देन जीरो है, रूट्स रहते हैं रियल एंड इक्वल, सॉरी लेस देन जीरो है, रूट्स रहते हैं इमेजिनरी, और इक्वल टू जीरो है, रूट्स रहते हैं रियल एंड इक्वल। क्वेश्चन पूछ रहा फाइंड द वैल्यू ऑफ द डिस्क्रिमिनेंट ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन एंड हेंस राइट द नेचर ऑफ इट्स रूट्स। तो ऑलरेडी आप लोग प्रीबोर्ड में ये टाइप का क्वेश्चन फेस करें, कुछ नहीं करना है, नेचर ऑफ द रूट के लिए आपको फॉर्मूला याद रखना है, व्हाट इज अवर फॉर्मूला, b² - 4ac, बी की प्लेस पर बी पुट करना है, ए की प्लेस पर ए, सी की प्लेस पर -1। सिंप्लीफाई दिस, यू विल गेट डेल्टा इज इक्वल टू व्हाट, 33। आर यू गेटिंग दिस वन, इफ डेल्टा इज 33, डेल्टा ग्रेटर देन 0, इफ डेल्टा ग्रेटर देन 0 मींस व्हिच टाइप ऑफ रूट इज दिस, रियल एंड डिस्टिंक्ट। आर यू गेटिंग दिस वन, नेक्स्ट आफ्टर दिस सी स्टूडेंट वन मोर क्वेश्चन फ्रॉम मिड पॉइंट फॉर्मूला, मिड पॉइंट के लिए 1 मार्क्स में पूछेगा, सपोज फाइंड द मिड पॉइंट्स ऑफ द लाइन सेगमेंट, फाइंड द कोऑर्डिनेट ऑफ द मिड पॉइंट्स ऑफ लाइन सेगमेंट, कोऑर्डिनेट ऑफ द मिड पॉइंट ऑफ लाइन सेगमेंट। एक लाइन सेगमेंट है जिसके पॉइंट्स गिवन है ए एंड बी, एक को ले लो x1 y1, एक को ले लो x2 y2, व्हाट इज अवर मिड पॉइंट फॉर्मूला, x1 + x2 y2 - y1 + y2 y2, एड दिस, डिवाइड दिस, फाइनली यू विल गॉट 3.5, दिस 3.5 वी कैन कॉल इट एज व्हाट, द कोऑर्डिनेट्स फॉर मिड पॉइंट। नेक्स्ट आफ्टर दैट सी हियर स्टूडेंट, सी आई हैव एक्सप्लेन मेजॉरिटी ऑफ द थिंग्स स्टूडेंट, मेजॉरिटी ऑफ द थिंग्स आई हैव एक्सप्लेन, सी इफ यू फॉलो द थिंग्स विच आई हैव एक्सप्लेन, राइट, डेफिनेटली इंशाल्लाह यू विल स्कोर 100 out of 100 marks स्टूडेंट। और जो बच्चे नहीं पास होने वाले हैं, मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चन आप लोगों को मैं ऐसे एक्सप्लेन करूँ, डेफिनेटली आप 40 से 50 मार्क्स आराम से लिख सकते हैं। ये जो मैं स्लाइड्स आप लोगों को एक्सप्लेन करा,
ये स्लाइड्स स्कोरर्स के लिए भी है, एवरेज स्टूडेंट के लिए भी है, और ये स्लाइड्स वीक स्टूडेंट के लिए भी है जो डर रहे कि मैं एग्जाम पास हो जाऊंगा या एग्जाम फेल हो जाऊंगा। तो वैसे वीक स्टूडेंट के लिए भी ये स्लाइड्स हैं। अगर आप इसको अच्छे से स्टडी करेंगे देन डेफिनेटली नो वन स्टूडेंट कैन फेल स्टूडेंट। तो आप लोगों को अच्छे से प्रैक्टिस करना है, जो भी टॉपिक्स मैं आपको एक्सप्लेन करा हर टॉपिक आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना है अगर आपको अच्छे मार्क्स स्कोर करना है, राइट। सी स्टूडेंट, फाइनली आई एम थैंकफुल टू मिस्टर आसिफुद्दीन सर, द सेक्रेटरी ऑफ विजडम नीट JEE अकेडमी। सी हियर स्टूडेंट, सब्सक्राइब अवर चैनल फॉर नेक्स्ट क्लासेस। नेक्स्ट विल बी साइंस एंड सोशल क्लास, दैट्स वाई यू हैव टू सब्सक्राइब अवर चैनल फॉर गेटिंग वट नोटिफिकेशन, राइट। सी स्टूडेंट, एट लास्ट आई एम गोइंग टू अनाउंस वन थिंग टू यू, मिस्टर मनोहर ब्रदर सर हैव क्लास ऑन संडे एट 12 o'clock। He is the state resource person for mathematics and he is going to take the class on Sunday at 12 o'clock. He is the state resource person for mathematics. Okay student, thank you student who has joined my webinar class. Thank you one and all. Thank you student.